الرحمن الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. صدق الله العظيم. ألوغو حقیقت یہ ہے کہ ہم نے تم سب کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا ہے اور تمہیں مختلف قوموں اور خاندانوں میں اس لیے تقسیم کیا ہے تاکہ تم ایک دوسرے کی پہچان کر سکو. در حقیقت اللہ کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو تم میں سب سے زیادہ متقی اور متقی ہو. یقین رکھو کہ اللہ سب کو جاننے والا ہر چیز سے باخبر ہے. یہ دیہاتی کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے ہیں. ان سے کہو کہ تم ایمان تو نہیں لائے البتہ یہ کہو کہ ہم نے ہتھیار ڈال دیے ہیں یعنی ہم جھک گئے فرما بردار ہو گئے اور ایمان ابھی تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. اور اگر تم واقعی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کے ثواب میں ذرا بھی کمی نہیں کرے گا. یقیناً اللہ بہت بخشنے والا بہت مہربان ہے. ایمان لانے والے تو وہ ہیں جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کو دل سے مانا. دیہاتی کہتے تھے کہ ہم ایمان لائے تو آپ نے فرمایا کہ یہ ایمان تھوڑی ہے جو تم فرما بردار ہو جاتے ہو. جیسے اب کہیں غلبہ ہو گیا مسلمانوں کا تو ایک جماعت آئے آ کر کے یہ کہے کہ ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں ہم بھی آپ جو آپ کہیں گے وہ کریں گے تو یہ ایمان نہیں ہوا یہ تو جھکنا ہوا. تو اسی کو کہ تم ایمان تو نہیں لائے البتہ یہ کہو کہ ہم نے ہتھیار ڈال دیے ہم جھک گئے مان گئے آپ کی بات اور ایمان ابھی تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایمان کا تعلق دل سے ہے اس کا تعلق ظاہری اعضا سے نہیں ہے. ظاہری اعضا پر اس کا اثر آتا ہے. جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کا جو واقعہ ہے کہ آپ معائنہ کرنے کے لیے گھروں کے پاس سے گزر رہے تھے اور ایک گھر چونکہ کچے مکانات ہوتے تھے چھوٹی چھوٹی دیواریں ہوتی تھیں تو ایک اور صبح کا وقت سناٹا بھی تو ایک گھر سے آواز آ رہی تھی کہ لڑکی نے کہا ماں نے کہا کہ ارے دیکھو اس میں پانی ملا دو دودھ میں اتنا پانی ملا دو. اور لڑکی نے کہا کہ اماں آپ نے سنا نہیں امیر المومنین کا حکم کہ اب کوئی دودھ میں پانی نہ ملائے. تو ماں کی آواز آئی کہ یہاں امیر المومنین کہاں ہے. تو لڑکی نے کہا کہ امیر المومنین نہیں ہے مگر اللہ تو ہے. تو حضرت عمر نے اس مکان پہ نشان لگا دیا اور پھر دن کے وقت میں اسی مکان پر گئے اور اس لڑکی سے اپنے بیٹے کے لیے رشتہ طے کیا. اور پھر وہ بیٹی جو ہے وہ بڑی ہوئی یعنی وہ اس سے جو اولاد ہوئی وہی حضرت عمر ابن عبدالعزیز آگے چل کر کے پیدا ہوئے. تو یہ جو تقویٰ ہے تقویٰ کے معنی ہے کہ خلوت میں تنہائی میں اللہ کا دھیان رکھنا. اور یہ اللہ کا دھیان تنہائی میں تبھی ہو سکتا ہے جب ایمان ہو. تو وہ دیہاتی یہ کہہ رہے تھے کہ ہم اسلام لائے ہم ایمان لائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ظاہری طور پر مسلمانوں کے ساتھ مل جانا ان کی نماز میں شریک ہو جانا ان کے طریقے سے وضو کر لینا ان کے روزے افطار میں شریک ہو جانا یہ ایمان تھوڑی ہے.
देखिए बहुत से लोग सियासी मकासद के लिए आते हैं, मुसलमानों के साथ खड़े हो जाते हैं, टोपी लगा लेते हैं, रुमाल बांध लेते हैं मुसलमानों वाला, उसके बाद क्या कहते हैं कि हमने रोज़ा रखा है, फिर क्या कहते हैं कि इफ्तारी में भी शरीक होंगे, नमाज में भी शरीक हो जाते हैं। तो अगर कोई नमाज में शरीक हो जाए या रोज़े में शरीक हो जाए तो वो मुसलमान यानी ईमान, ये तो नहीं हो कहा जाएगा ना कि ईमान उसके दिल में उतर गया। ईमान के माना है दिल से यकीन करना इस बात पर कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, और इस बात पर यकीन करना दिल से कि ये पूरी कायनात, इसमें जो कुछ हमें दिख रहा है, हमें महसूस हो रहा है, ये सब का सब मखलूक है। आज हमें ये लग रहा है कि कुछ लोगों के ऊपर नींद का असर है जी, तो अब लोगों को जगाने के लिए क्या किया जाए, कुछ लोग जगाने के लिए भी कुछ करना पड़ेगा ना, कोई तदबीर करनी पड़ेगी। बहरहाल ईमान और इस्लाम में फर्क समझ में आ गया ना। ईमान कहते हैं दिल से यकीन करने को, अगर एक आदमी दिल से अल्लाह को एक माने, उसी से डरे, उसी से उम्मीद बांधे, आखिरत का यकीन रखे, नबी पर ईमान लाए, नबी से मोहब्बत करे और ज़ाहरी एतबार से कुछ भी ना करे, ना नमाज पढ़े, ना रोज़ा रखे, ना ज़कात दे, ना हज करे, जो गुनाह का मौका मिले कर डाले, तो ज़ाहरी एतबार से बिल्कुल ही गैर मुस्लिम है और दिल से मुसलमान है, तो क़यामत के दिन जो उसके दिल में ईमान है उसका एतबार होगा, जो ज़ाहिर में उसने गलतियां की हैं उनकी तो सज़ा होगी, लेकिन उस ईमान का एतबार करते हुए वो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नमी नहीं होगा। इसलिए कि दिल का मामला अल्लाह के साथ है। हमारे सामने ऐसे यानी मुफ्ती के सामने वो ऐसा आदमी रखा जाए कि इसका क्या हुक्म है, तो मुफ्ती कहेगा कि फासिक है, और अगर वो खुल्लम खुल्ला गुनाह करता हो तो कहेगा कि फाजिर है, इसलिए कि वो जाहिर पर हुक्म लगाता है और दिल से वो मुसलमान था, लेकिन दिल का हाल तो हमें नहीं पता, वो तो अल्लाह को मालूम है। तो अब आप ये समझिए कि ईमान किसको कहते हैं और इस्लाम किसको कहते हैं। एक आदमी दिल से काफिर है, वो ना अल्लाह को मानता, ना आखिरत को मानता, ना नबी को मानता, कुछ नहीं मानता, दिल से काफिर है, लेकिन जाहिर में वो कुर्ता पैजामा टोपी दाढ़ी नमाजें अजकार तिलावत तस्बीह सब सब कर रहा है और अंदर से कुछ नहीं मानता। क्यों कर रहा है जाहिर में? इसलिए कि ऐसे माहौल में है, ऐसे लोगों के दरमियान है। तो अगर कोई आदमी दिल से मुसलमान हो, मोमिन हो और जाहिर में गड़बड़ हो, तो क्या कहेंगे कि मोमिन तो है लेकिन मुस्लिम नहीं है, मोमिन है लेकिन मुस्लिम नहीं है, मगर उसके ईमान का हमें क्या पता, वो तो अल्लाह को पता है। और अगर एक आदमी जाहिरी एतबार से सारे काम कर रहा है, नमाज भी, रोज़ा भी, जिक्र भी, ज़कात भी सब करता है जाहिरी एतबार से, तो हम उसको क्या कहेंगे कि ये मुसलमान है, अंदर से वो काफिर है लेकिन हमें नहीं पता कि वो काफिर है, हम उसे काफिर कह नहीं सकते, इसलिए कि हमारा मामला जाहिर पर है। मुफ्ती का फतवा जो होता है हमेशा किसी मामले के जाहिर पर होता है, उसके अंदर उतर करके नहीं होता, दिल में झांकने करके कोई फतवा नहीं होता। तो अब आपने देखा कि मुस्लिम किसको कहते हैं, जो जाहिरी एतबार से सारे काम करे, नमाज भी पढ़े, रोज़ा भी रखे, ज़कात। और मोमिन किसको कहते हैं, जो दिल से यकीन करे। ठीक, अब अगर कोई आदमी दिल में ईमान रखता हो लेकिन जाहिर में ना हो तो वो मुस्लिम है कि नहीं, वो मुस्लिम नहीं हुआ। अगर कोई आदमी दिल से मोमिन हो, जाहिरी एतबार से नमाज रोज़ा ज़कात वगैरह नहीं करता, तो वो मुस्लिम नहीं हुआ। मुस्लिम तो कहते हैं जिसका जाहिर दुरुस्त हो, और मोमिन कहते हैं जिसका बातिन दुरुस्त हो। फिर उसके बाद कभी ऐसा होता है कि मुस्लिम को मोमिन, मोमिन को मुस्लिम, ये दोनों लफ्ज एक दूसरे पे भी इस्तेमाल कर लेते हैं, तो ये तो चलता है। जैसे जब कहा कि मुसलमानों के लिए, तो मुसलमान में मोमिनीन भी हैं, मुस्लिमीन भी हैं। इसीलिए आपने देखा होगा दुआ में अल्लाहुम्मा अग़फिर ली वलिल मोमिनीन वल मोमिनात, या अल्लाह मेरे गुनाह माफ़ कर दीजिए और जितने मोमिन हैं मर्द और जितनी मोमिन औरतें हैं, वलिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, और जितने मुस्लिम मर्द हैं और मुस्लिम औरतें। तो मोमिन और मुस्लिम में क्या फ़र्क है? जिनका दिल सही है, जाहिर खराब है, तो वो मोमिन तो है, मुस्लिम नहीं है। जिनका जाहिर ठीक है लेकिन उनका दिल गड़बड़ है,
वो मुस्लिम है मोमिन नहीं है, और एक आदमी वो होता है जो दिल से भी ईमान रखता है और जाहिर में भी इस्लाम रखता है, तो वो मोमिन भी है मुस्लिम भी है। बख्शिश किसकी होगी? मोमिन की होगी, मुस्लिम की नहीं होगी। क्यों नहीं? बख्शिश सिर्फ मोमिन की होगी, इसलिए कि पहले इसको समझ लीजिए कि मोमिन मुस्लिम ये दोनों लफ्ज एक दूसरे की जगह पे भी बोला जाता है। तो हम लोग जैसे मुसलमान हैं और मोमिन भी हैं, तो कोई कह दे मुसलमानों से बात कहना है, कोई कह दे मोमिनों से भी बात कह दो, तो चूंकि दोनों हैं तो दोनों कह जा सकते हैं। हम जो अभी फर्क कर रहे हैं उसको समझा रहे हैं कि अगर जाहिरी एतबार से कोई आदमी मुसलमान है, अंदर से ईमान नहीं है, तो उसकी कोई मगफरत है? अगर अंदर से ईमान नहीं है तो उसकी मगफरत नहीं ना है? जाहिर में कितनी भी नमाज रोजा हो, जाहिर में नमाज का आदि हो, तहज्जुद भी पढ़ता हो, दो दो सौ रकात नफल भी पढ़ता हो, लेकिन अंदर ईमान नहीं है, तो उसके इस नमाज का, उस रोजे का और ज़कात का कोई एतबार नहीं ना है? तो बख्शिश का मदार ईमान है, ईमान के बगैर बख्शिश नहीं हो सकती। अब कभी ऐसा होता है कि इस्लाम को भी ईमान कह देते हैं, कभी ईमान को भी इस्लाम को ईमान कह देते हैं, ईमान को इस्लाम कह देते हैं, ये दोनों लफ्ज एक दूसरे की जगह पे भी बोला जाता है, तो उसमें वो फर्क नहीं होता कि हम जब कहते हैं कि मुसलमानों को ये बात कह दो, तो यहां मुसलमानों से मुराद वो तमाम मुसलमान हैं जो ईमान वाले भी हैं, मुसलमान भी हैं, इस्लाम वाले भी हैं। लेकिन अगर दोनों लफ्ज को देखा जाए तो लफ्ज के एतबार से एक मुस्लिम और एक मोमिन, मोमिन जो दिल से यकीन करे और मुस्लिम जो जाहिर के एतबार से ठीक हो, जाहिरी एतबार से शरीयत को लागू करे, वो मुस्लिम है। और हर मुसलमान को होना कैसा चाहिए? कि जाहिर भी ठीक हो और बातिन भी ठीक हो, तभी वो मुसलमान है पूरा। अगर किसी ने जाहिर अपना नहीं ठीक किया, सिर्फ अपने दिल में ईमान रखा, तो अल्लाह के साथ उसका मामला है, अल्लाह को मालूम है उसके ईमान के बारे में, कयामत के दिन उसके उस ईमान का एतबार होगा, वो उस ईमान की बुनियाद पे बख्शा जाएगा। लेकिन जो उसने जाहिरी गड़बड़ी की है उसकी सजा के बाद। और अगर कोई आदमी जाहिर में ईमान इस्लाम रखता है लेकिन दिल में ईमान नहीं रखता, तो उसकी मगफरत ही नहीं होगी। तो इसका मतलब यह हुआ कि इस्लाम लफ्ज के एतबार से किसको कहते हैं? जाहिरी एतबार से अपने अंदर अहकाम शरीयत को लागू, अपने ऊपर शरीयत के अहकाम को लागू करना, और ईमान कहते हैं दिल के अंदर दिल से यकीन करना अल्लाह पर और अल्लाह के अहकाम पर, इसको ईमान कहते हैं। एक आदमी दिल से मुसलमान है, यानी वो वाकई मानता है सब चीजों को कि सब हक है, अमल नहीं करता उसके मुताबिक, तो उसका ईमान ठीक है, आमाल गड़बड़ है, जाहिर गड़बड़ है, इस्लाम गड़बड़ है उसका। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजलिस में अपने बैठे हुए थे और लोग सहाबा बैठे हुए थे, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि हमने देखा कि एक शख्स आया, नौजवान, सेहतमंद, खुबरू, और उसके चेहरे पर सफर के आसार नहीं थे। अगर वो थका मांदा होता था तो अजनबी, इसलिए कि शक्ल यहां की थी नहीं, था तो अजनबी, लेकिन उसके चेहरे पर सफर के आसार नहीं थे। तो अब हम लोग ताज्जुब में पड़ गए कि ये कौन है और कहां से आया, आया तो आकर के कैसे बैठा? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे और आप ज्यादातर पालथी मार करके बैठते थे, और कभी कभी वैसे बैठते हैं जैसे नमाज में बैठते हैं, तो दो जानू बैठना जिसको कहते हैं, तो कभी दो जानू भी बैठते थे और ज्यादातर आपकी बैठक ये होती थी। तो आप बैठे हुए थे, वो आया और आकर के आपके सामने ही बैठ गया, बिल्कुल करीब। जबकि कोई आदमी अगर किसी से मिलने जाता है तो इतने मुतसिल होकर के नहीं बैठता, मिल करके नहीं बैठता, मगर वो सामने ही आकर के बैठा और बिल्कुल अपने घुटने को आपके घुटने से मिला दिया। तो अब आप सोचिए कैसे बैठा होगा वो, कि उसके घुटने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटने से मिल गए, तो कैसे आकर के बैठा होगा? हजरत उमर कहते हैं कि अब उसकी ये नशिश भी हम लोगों को ताज्जुब में डालने लगी कि अजनबी भी है तो इसके ऊपर सफर के आसार होने चाहिए थे, गर्द गुबार होना चाहिए था, थकन होनी चाहिए थी, लेकिन वो बिल्कुल तरोताजा बिल्कुल, और आकर के बैठा तो ऐसे बैठा। अब हम लोगों को मजीद ताज्जुब हुआ कि ये कौन है, इतनी बेतकल्लुफी कैसे। फिर उसके बाद उसने सवाल किया, उसने कहा कि मल ईमान या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल ईमान क्या है? तो आपने फरमाया कि अंतुमिना बिल्लाह, ईमान यह है कि तुम दिल से यकीन करो अल्लाह पर, आखिरत के दिन पर,
फरिश्तों पर, रसूलों पर, अल्लाह की किताब पर, वही जो ईमान मुजमल में इजमान मुफसल में पढ़ते हैं ना, तो बस वही अंतोमिन बिल्लाही व मलाइकती व कुतुबी व रसूली व यौमिल आखिरी वलकद्री खैरी व शर्री मिनल्लाहि तआला, कि तकदीर अल्लाह की तरफ से एक लिखा हुआ निज़ाम है, जो भी चीज़ हमारे लिए बुरी हो या अच्छी, जो हमें समझ में आए या ना समझ में आए, ये सब का सब अल्लाह की तरफ से है। तकदीर जो है अल्लाह के वहाँ लिखी जा चुकी है सबकी, तो वो उसी तकदीर के मुताबिक ही पेश आता है दुनिया में जो कुछ होता है। तो इन सब बातों को दिल से यकीन करे तो ईमान है। तो उसने कहा कि सदकता, आपने बिल्कुल सही कहा। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने कहते हैं कि हम लोगों को इस पर भी ताज्जुब हुआ। सवाल तो ठीक था, लेकिन सवाल का जवाब ये था, होना चाहिए था, जब मिल गया जवाब तो अब उसको ये कहना चाहिए था कि जी मैं समझ गया, लेकिन उसने ये कहा कि आपने बिल्कुल सही जवाब दिया। तो ये तो कौन कहता है कि आपका जवाब सही है। फिर उसके बाद हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने कहते हैं कि उसका अगला सवाल था, मल इस्लाम या रसूल अल्लाह, इस्लाम क्या है अल्लाह के रसूल। अब देखिए, पहला सवाल था ईमान क्या है, और दूसरा सवाल क्या हुआ, इस्लाम क्या है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम यह है कि तुम गवाही दो। वहां कहा था कि तुम यकीन करो, तो यकीन दिल में होता है, अल्लाह पर यकीन करो तो ईमान है, और जबान से गवाही दो तो इसको इस्लाम कहते हैं। तो आपने फरमाया कि अंतशहदा अल्लाह इलाह इल्लल्लाह, तुम गवाही दो इस बात की कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं है। दूसरी बात क्या, और तुम गवाही दो इस बात की कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पैगंबर हैं, अल्लाह के बंदे और उसके पैगंबर हैं, और तुम नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो और रोज़े रखो रमज़ान के और हज बैतुल्लाह का हज करो। कई चीज़ें हो गई, पांच चीज़ें। तुम गवाही दो, यहाँ ये नहीं कह रहे कि दिल से मानो, वो तो ईमान में था, यहाँ ये कह रहे हैं तुम गवाही दो, यानी जबान से इकरार करो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पैगंबर है, और नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो और रमज़ान के रोज़े रखो और बैतुल्लाह का हज करो, ये पांच चीज़ें हो गई। तो उसने जवाब में क्या कहा, उसने कहा सदकता, आपका जवाब सही है। फिर उसके बाद उसने सवाल किया, मल एहसान हो या रसूल अल्लाह, एहसान क्या चीज़ है अल्लाह के रसूल। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एहसान ये है, अंताबुदल्लाह कान्ना का तराह, तुम अल्लाह की इबादत ऐसे करो गोया तुम उसे देख रहे हो। और अल्लाह को तुम देख तो सकते नहीं, लेकिन ये सोचो कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है, तो तुम ऐसा तसव्वुर करो कि गोया तुम अल्लाह को देख रहे हो। आप समझ गए बात को, एहसान अगर कोई पूछेगा हमसे आज के बाद से तो हम सही जवाब देंगे ना। एहसान जैसे ईमान एक लफ्ज़ है, इस्लाम एक लफ्ज़ है, ऐसे ही एहसान भी एक लफ्ज़ है। तो अगर हमसे पूछा जाए कि ईमान क्या है तो हम जवाब क्या देंगे, दिल से यकीन करना इस बात का कि अल्लाह एक है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पैगंबर हैं, और इसके अलावा बहुत से और भी पैगंबर हैं, और कुरान अल्लाह की किताब है, और इसके अलावा भी बहुत सी आसमानी किताबें हैं, और आखिरत बरहक है, आखिरत में जो कुछ चीज़ें होने वाली हैं, जन्नत दोज़ख़ हक है, यही सब तो बताएंगे। अगर किसी ने हमसे कहा कि ईमान क्या है तो जवाब क्या होगा, दिल से यकीन करना इन बातों पर। और अगर किसी ने पूछा कि ईमान इस्लाम क्या है, तो इस्लाम कहते हैं ज़ाहिरी ढांचे को। इस ज़ाहिरी ढांचे में बुनियादी तौर पर पांच चीज़ें हैं, दिल जबान से गवाही देना, दिल में हो चाहे ना हो जबान से गवाही देना, नमाज कायम करना, ज़कात अदा करना, हज करना और रोज़ा रखना, ये सब सारी पाँच चीज़ें हो गई। अब अगर हमसे अगला कोई सवाल करे कि एहसान क्या है, तीन लफ्ज हो गए ना, ईमान इस्लाम और एहसान, और आप ये समझ लीजिए कि ईमान और इस्लाम ये दोनों एक दूसरे के साथ लाजिम मलजूम है। ईमान हो तो इस्लाम भी हो, और इस्लाम हो तो ईमान भी हो, तभी निजात होगी। तो इसके साथ तीसरी चीज़ भी लाजिम है, इन दोनों के साथ ये एहसान भी एक बहुत ज़रूरी चीज़ है। अब हमें देखना चाहिए कि ये एहसान हमें हासिल है कि नहीं हासिल है। ईमान और इस्लाम के बारे में तो इत्मीनान है कि चलो कुछ ना कुछ है, लेकिन एहसान हमें मिला हुआ है कि नहीं मिला हुआ है, ये देखना चाहिए। तो किस पूछने वाले ने क्या पूछा कि मल एहसान हो या रसूल अल्लाह, एहसान क्या चीज़ है अल्लाह के रसूल।
आपने फरमाया अंताबुदल्लाह का अन्न का तरह, जब तुम अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह का कोई हुक्म पूरा करो, उस वक्त में ये तसव्वुर करो कि गोया तुम अल्लाह को देख रहे हो। मतलब क्या है? ये नहीं आपने फरमाया कि तुम देखोगे उसमें, आपने फरमाया ऐसा तसव्वुर करो कि गोया तुम देख रहे हो उसे। मतलब उसका यह है कि जब आदमी को यह मालूम हो, मजदूर को यह मालूम हो कि मेरा मालिक मुझे देख रहा है, तो मजदूर उसी काम को कैसे करता है, और जब उसे यह मालूम हो कि मेरा मालिक मुझे नहीं देख रहा तो उसी काम को कैसे करता है। तो जो अल्लाह के अहकाम है, जैसे रोजा रखना है, नमाज पढ़नी है, हज अदा करना है, अब हम हज करने जा रहे हैं और हमें यकीन है कि अल्लाह हमें देख रहा है, ये तो यकीन है, लेकिन हम हज को ऐसे अदा करें जैसे हम भी अल्लाह को देख रहे हैं। तो अगर हम इस तसव्वुर के साथ हज अदा करेंगे कि हमको हमारे आसपास में अल्लाह मौजूद है और हमें देख रहा है बहुत एक एक फेल को, तो वही हज का रुकन अब कैसे अदा होगा। नमाज पढ़ रहे हैं, ये तसव्वुर है कि अल्लाह हमें देख रहा है, ये तो है हकीकत है कि अल्लाह हमें देख रहा है, लेकिन इस अल्लाह के देखने का तसव्वुर हमने कैसे किया कि हमने सोचा कि हम भी अल्लाह को देख रहे हैं, यही कहीं है अल्लाह मौजूद, हमने तसव्वुर ये किया कि हम भी अल्लाह को देख रहे हैं। तो जब हम भी अल्लाह को देख रहे हैं और अल्लाह तो हमें देख ही रहा है, तो अब आप वही नमाज जो पहले लापरवाही में हो जाती थी अब लापरवाही में नहीं होगी, वही वजू जो लापरवाही में हो जाता था अब ढंग से होगा। हर काम को हम चाहेंगे कि उस काम का जो सुन्नत तरीका है उस तरीके से करें ताकि अल्लाह हमसे इस अमल पर खुश हो जाए, लापरवाही नहीं करेंगे कि लबड़ सबड़ कर दो जैसे तैसे हो जाए, ये नहीं होगा, बल्कि उसी काम को हम बेहतर बना करके पेश करने की कोशिश करेंगे। और इखलास में ज़रा भी कमी नहीं आएगी, इसलिए कि जब अल्लाह देख रहा है और अल्लाह ही का काम है तो गैरुल्लाह की नीयत आ ही नहीं सकती उसमें। तो एहसान के लिए ज़रूरी है दो बातें होना, हर अमल में एहसान की कैफियत पैदा करने के लिए दो काम करना ज़रूरी है। पहली बात तो यह है कि गैरुल्लाह की नीयत ना होने पाए उसमें, वो अमल सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को खुश करने के लिए हो। दूसरी बात यह है कि इस तसव्वुर के साथ हो कि अल्लाह की निगरानी में हम कर रहे हैं, ये जो काम कर रहे हैं इसमें कोई हमें देख रहा हो नहीं देख रहा हो इससे कोई मतलब नहीं है, हम इस काम को अल्लाह की निगरानी में कर रहे हैं। जब ये तसव्वुर होगा तो वो काम बहुत अच्छा हो जाएगा। मौलाना थानवी नबरल्लाह मुकद्दम ने फरमाया कि अगर किसी को कुरान पाक की तिलावत करने में दिल ना लगता हो, चाहता है दिल लगाना लेकिन जब तिलावत करके उठता है सोचता है कि देखो कैसी बेदिली से तिलावत हुई, तो अब आगे क्या करे। फरमाते थे कि जब कुरान पाक लेकर के बैठो तो पहले दुआ मांगो कि अल्लाह इस तिलावत को कबूल कर लीजिए जो हम करने जा रहे हैं, फिर उसके बाद अपने दिल में सोचो कि अगर हमारा कोई दोस्त या हमारा कोई बड़ा ही, जैसे हमारे माँ बाप या हमारे उस्ताद या हमारे पीर हमसे कहते कि ज़रा कुरान शरीफ सुनाओ देखें कैसा पढ़ते हो, तो हम उनको जब सुनाने के लिए पढ़ते तो कैसा पढ़ते, जब अपने पीर को या अपने किसी को सुनाने के लिए पढ़ते तो वही कुरान पाक हम कैसा पढ़ते। तो हज़रत ने फरमाया कि पहले ये सोचो, उसके बाद सोचो कि वो दोस्त या कोई पीर या बुजुर्ग तो हमसे कह नहीं रहे सुनाने के लिए, लेकिन अल्लाह ने हुक्म दिया है कि सुनाओ कैसा पढ़ते हो। तो अब हम इस वक्त अल्लाह कुरान पाक जो पढ़ने जा रहे हैं ये अल्लाह को सुनाने जा रहे हैं। हजरत ने ऐसे फरमाया कि ऐसे नियत करो कि हम ये कुरान पाक जो अभी पढ़ने जा रहे हैं तिलावत करने, ये अल्लाह को सुनाने जा रहे हैं कि हम कैसा पढ़ते हैं, तलफ्फुज कैसा है, कवायद तजवीद के कवायद कैसे हैं, सारी चीज़ें मलहूज रखते हुए अल्लाह की तरफ ध्यान कितना है। फरमाया कि जब कुछ थोड़ी सी तिलावत हो जाएगी फिर दिमाग भटकने लगेगा, इधर उधर दिमाग भटकेगा, तो जब वो दिमाग भटकने लगे फिर कुरान पाक की तिलावत रोक दो, और रोक करके फिर कहो कि अगर हमारा कोई पीर कहता है कि कुरान सुनाओ हमें कैसा सुनाते हो, तो पीर तो यहाँ है नहीं, अल्लाह ने कहा है सुनाने के लिए, तो हम अल्लाह को अपना कुरान सुनाने के लिए बैठे हुए हैं, तो हम फिर अल्लाह को ऐसे सुनाएंगे कुरान। हज़रत ने फरमाया कि कुछ दिन तक तो मेहनत पड़ेगी, इसलिए कि बार बार तबीयत भटकेगी, बार बार रोकना पड़ेगा, बार बार इसको अपने अंदर जिंदा करना पड़ेगा इस बात को, लेकिन जब ऐसा कर लेंगे कुछ दिन तक तो फिर आदत पड़ जाएगी, फिर जब कुरान शरीफ उठाएंगे तो आखिर तक जितना भी पढ़ना होगा लगातार पूरा ध्यान के साथ पढ़ेंगे कि अल्लाह को सुना रहे हैं। और जब ये इस्तेहज़ार किसी को हो जाए तो समझ लीजिए कि उसको एहसान की कैफियत हासिल हो गई है तिलावत में। ये एहसान की कैफियत सिर्फ तिलावत में और नमाज में नहीं होती, ये एहसान की कैफियत निकाह में भी होती है। एक लड़का है, नौजवान है,
शादी करने के काबिल हो गया, माँ बाप ने कहा कि तुम्हारा रिश्ता तय कर रहे हैं। लड़के ने सोचा यह कि मुझे अपने इस निकाह को अल्लाह को दिखाना है कि उसकी मर्जी के मुताबिक हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो वो लड़का अपने यानी उस निकाह के पूरे अमल में एहसान की कैफियत में है। अगर यही जज्बा माँ बाप को भी हो जाए कि मुझे अपने बेटे का निकाह करना है तो मुझे अल्लाह को दिखाना है कि मैंने इस काम को कैसे किया, मुझे अल्लाह को दिखाना है कि मैंने ये निकाह का अमल कैसे किया, तो जब ये कैफियत पैदा हो जाएगी कि पूरा निकाह का अमल से उससे गुजर गए और इस उसमें सिर्फ अल्लाह को दिखाने की नीयत थी कि अल्लाह को दिखाना है कि कैसे हम कर रहे हैं, और जाहिर सी बात है कि जब अल्लाह को दिखाने की नीयत होगी तो सुन्नत तरीका ही आदमी तलाश करेगा, कोई गुनाह का तरीका तो दिखाएगा नहीं अल्लाह को, हर चीज में कोशिश करेगा कि बेहतर वाला हो काम। ठीक, तो उस आदमी को निकाह के करने में पूरी मुद्दत में एहसान की कैफियत हासिल है। एक आदमी जो है उसने क्या किया, रोजा रखा, उसने सोचा कि ये रोजा मुझे अल्लाह को दिखाना है कि मैं रोजा अल्लाह के लिए कैसे रखता हूं। अब जब भूख लगी, प्यास लगी, जी चाहा कुछ खाने का, जी चाहा रोजा तोड़ने का, लेकिन उस बंदे ने यह सोचा कि मुझे तो अल्लाह को दिखाना है, अल्लाह का हुक्म है, मुझे पूरा करना है। जब वो पूरा कर मुश्किल से पूरा कर पाया, जब शाम हुई तो उसने अल्लाह से कहा कि अल्लाह देखिए मैंने आपके लिए रोजा रखा और रख डाला, अब मुझे अजर दीजिए इसका। तो वो अल्लाह के लिए ही रोजा शुरू किया, अल्लाह ही के लिए उसको दिन भर कायम रखा, अल्लाह ही से उसकी उसके पूरा होने पर उसने अजर मांगा। तो ये इस रोजे में उस आदमी को एहसान की कैफियत हासिल हो गई। आप समझ गए, एहसान जो है वो सिर्फ नमाज के साथ खास नहीं है कि जब आप मस्जिद जाएं तो ये सोचे कि हम अल्लाह के सामने खड़े हैं। एहसान एक कैफियत है जो ईमान और इस्लाम के साथ जुड़ी हुई है, और इस कैफियत का मतलब ये है कि जब भी कोई काम करना हो दीन का तो हमें ये इस्तेहजार हो कि इस काम को हमें अल्लाह को दिखाना है, अल्लाह के अलावा किसी को दिखाने की नीयत ना हो। तो बस इसी का नाम इखलास है, और इसी का इस कैफियत के साथ वो पूरा अमल कर डाला तो क्या हो गया, एहसान की कैफियत में आ गए। बहुत से अल्लाह के बंदे ऐसे होते हैं कि वो हर वक्त अल्लाह को दिखाने की कैफियत पर रहते हैं, यानी उनके वो किसी से उनको किसी इंसान के होने ना होने का ख्याल भी नहीं रहता, कौन है यहाँ पे, कौन नहीं है, कौन हमें देख रहा है, कौन नहीं देख रहा, वो बस एक ही फिक्र धुन में लगे रहते हैं सुबह से शाम तक कि मुझे जो काम भी करना है अल्लाह के लिए करना है। और ये कोई बहुत मुश्किल बात नहीं है, आप किसी ऐसे ऑफिसर को तलाश कीजिए, सरकारी ऑफिसर जिसको सरकार ने रखा हो, किसी ड्यूटी पे भेज दिया हो और ये कहा हो कि ये तुम्हें प्रोजेक्ट करना है, इसको जाकर के करके आओ, तुमको इतने पैसे देंगे, और वो सरकारी ऑफिसर अपने घर से निकले, रास्ते में वो पूरी मंसूबाबंदी करता रहा कैसे करना है, वहां पहुंचा, वहां उसके कुछ दोस्त अहबाब इकट्ठा हो गए, उसने कहा कि मुझे अभी तुमसे मिलने का मौका नहीं है, अभी मैं एक प्रोजेक्ट पर हूं, मुझे काम करना है। तो उसने उसी काम के लिए ही वहां पे सारी प्लानिंग की, अगर किसी से मिला भी तो उसी के लिए मिला, अगर किसी से नहीं मिला तो वो भी उसी के लिए। उसने उस पूरे काम में जो एक महीने की मुद्दत का उसको मिला था, उसने एक ही अपना एम रखा, अपना मकसद रखा कि मुझे इस प्रोजेक्ट को कामयाब करके सरकार को दिखाना है। तो रात में वो सोया भी तो किस लिए, उसी प्रोजेक्ट के लिए, और खाना भी खाया तो उसी के लिए, और दिन भर जो भी उसने मेहनत की, भाग दौड़ की, इनसे मिला उनसे मिला, वो सब भी उसी के लिए किया उसने, और उस काम को बेहतर से बेहतर करने की कोशिश की। वहां सरकार तो थी नहीं, तो कोई सरकार निगरानी कर रही थी, लेकिन वो अपने खुद अपने दिल के लिए अपने एतबार से, चूंकि वो अपने काम को खुद हमेशा बेहतर तरीके से करने की उसका मिजाज था, तो उसने दिल में ठान लिया कि मुझे ये काम करके देना है, कामयाब होना है। अब उसकी नीयत ये थी कि अगर मैं कामयाब हुआ तो मुझे इससे बड़ा प्रोजेक्ट मिलेगा, तो मैं इस काम को करके दे देता हूं। तो जो उस आदमी को उस काम के करने में ध्यान लगा हुआ है पूरा हर वक्त कि अगर ये चीज यहां जरा सी भी गड़बड़ हुई तो जब उनका मुआयने उनकी टीम आएगी इस पर पकड़ लेंगे हमें, इसलिए ये गलती भी नहीं होनी चाहिए, ये गलती भी नहीं होनी चाहिए, उसने बिल्कुल मुकम्मल परफेक्ट प्रोजेक्ट तैयार कर दिया, कहीं भी गलती ना हो, हर चीज को इस नजर से देखता चला गया और करता चला गया कि जब वहां से मुआयना करने वाली इंस्पेक्शन वाली टीम आएगी तो वो मेरे प्रोजेक्ट को रिजेक्ट ना करे। ये है ना, तो जब कोई आदमी किसी काम को इस तरह करने के लिए खड़ा हो जाए, इसी को क्या कहते हैं, एहसान, इसी को एहसान कहते हैं। अब नमाज पढ़ने के लिए खड़े हुए
तो दिल में एक ठान लिया कि इस नमाज का कोई हिस्सा रिजेक्ट ना हो जाए, हमें हर हर चीज को सोच सोच करके सही सही कर देना है। मौलाना थानवी ने फरमाया भी कि अगर किसी का नमाज में दिल ना लगता हो तो बहुत आसान तरीका बताया था। हजरत ने फरमाया कि जब नमाज के लिए खड़े हो तो पहले तो एक तो दुआ कर लो कि अल्लाह ये नमाज कबूल कर लीजिएगा, दूसरे काम ये करो कि लफ्ज हर लफ्ज को सोच सोच करके अदा करो, वो जो मशीन चलती है उसकी तरह से ना चल जाए, बल्कि ऑटोमेटिक मशीन की तरह ना चले, बल्कि हर लफ्ज को अदा करते वक्त सोचो, जैसे अल्हम्दु मैंने अल्हम्दु कहा रब लिल्लाही रब्बिल आलमीन, तो जो मैं कह रहा हूं जो लफ्ज मुंह से अदा हो रहा है उस लफ्ज को मैं सोच भी रहा हूं। तो फरमाते थे कि जब हर लफ्ज को सोच सोच करके अदा करेंगे बगैर इरादे के हमारे मुंह से कोई लफ्ज ना निकले, जो भी लफ्ज निकले इरादे से निकले अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सोच सोच करके, और उसके बाद जब अल्लाहू अकबर कहा तो सोच करके कि अब हम रुकू में जा रहे हैं, अब हमें अल्लाहू अकबर कहना है, फिर रुकू में गए तो सोचा पहले कि हमें इसमें तस्बीह पढ़नी है, तीन पढ़नी है, पांच पढ़नी है, सात पढ़नी है, तो पहले सोचा, फिर हमने तस्बीह जब पढ़नी शुरू की तो लफ्ज एक सुबहान रब्बिल अजीम, तो एक एक लफ्ज को अदा करते वक्त उसको सोचते भी रहे। तो हजरत ने फरमाया कि जो कर रहे हो उसी को सोचते रहो तो नमाज में दिल लग जाता है, इसलिए कि हर तरफ से ध्यान हट जाता है। कुछ दिनों के बाद जब मश्क हो जाती है, आदत हो जाती है, तो फिर वो ख्यालात परेशान भी नहीं करते, फिर आदमी को आदत हो जाती है नमाज में दिल लगा करके नमाज पढ़ने की। फिर अगर कभी कोई बोझ पड़ गया, टेंशन आ गई बहुत ज्यादा, कोई अचानक हादसा हो गया, तो हो सकता है कि थोड़ी देर के लिए दिल भटके, लेकिन आदत पड़ी हुई है सोच करके करने की, तो फिर वो आदमी सोच ही सोच करके करेगा। तो आज देखिए सबक तो हो रहा है किसी और मौजू पर, लेकिन हमने आपको नमाज में दिल लगाने का तरीका, तिलावत में दिल लगाने का तरीका ये भी साथ साथ में बता दिया, और ऐसे ही सबक में कई चीजें बीच बीच में आती रहती है ना। तो अब ईमान की बात थी, इस ईमान समझा दिया कि ईमान क्या है, इस्लाम क्या है, इन दोनों में फर्क क्या है, और फिर उसके बाद तीसरी चीज जो इन दोनों के लिए जरूरी है वो क्या है, एहसान है। एहसान उर्दू में जब बोला जाता है तो इसके माने है कि हमने किसी के साथ कोई भलाई कर दी, तो इसको कहते हैं एहसान करना। जैसे हमने पानी पिला दिया, हमने किसी का इलाज करा दिया, हमने किसी को पैसे दे दिए, हमने किसी को कोई मदद कर दी, तो इसको कहते हैं एहसान करना, आपने मेरे ऊपर बड़ा एहसान किया। एहसान का लफ्ज जब कुरान पाक में बोला जाता है तो इसके ये माने नहीं रहते, दोनों में फर्क समझ लीजिएगा। जैसे जुल्म का हमने बता चुके ना कि जुल्म जब बंदों में बोला जाता है तो उसके माना अलग है, जब कुरान पाक में लफ्ज बोला जाता है तो इसके माना अलग है। ऐसे ही लफ्ज एहसान जो उर्दू में बोला जाता है उसके माना अलग है, और यही लफ्ज जब अरबी में बोला जाए और कुरान पाक में आ जाए तो इसके माना अलग है। इसके माना क्या है, हर काम को उसके बेहतर तरीके से करना, जो उसका परफेक्ट तरीका है उस तरीके से अंजाम देना। तो जितने भी शरीयत के काम हैं, जैसे निकाह शादी ब्याह तलाक सारे मसाइल जितने भी हैं, उठना बैठना सोना खाना पीना जागना जितने भी काम हैं, उस काम को उसके बेहतर तरीके से अंजाम देना सिर्फ अल्लाह को खुश करने के लिए, इसी को क्या कहते हैं, एहसान कहते हैं। जब किसी आदमी को एहसानी कैफियत हो जाएगी तो वो अल्लाह के किसी भी हुक्म को बिगाड़ करके कर ही नहीं पाएगा, वो अल्लाह के किसी भी हुक्म को पूरा करने में उसको बिगाड़ करके कर ही नहीं पाएगा। मैंने बताया ना कि जैसे कोई हुकूमत का वफादार ऑफिसर हो और उसको कोई प्रोजेक्ट दे दिया जाए और उससे कह दिया जाए कि तुम इसको करके लाओ बढ़िया तरीके से, तो जब वो उसके काम उस काम को करने के लिए अपने ऊपर ले लेता है तो फिर उस दिन रात उसी पर काम करता है, उसको ड्यूटी का ही पैसा मिलता है लेकिन वो ड्यूटी नहीं देखता। हमारे नाना मियां मरहूम जब यहाँ थे फारम में, फिर वो तो बाद में हिजरत करके चले गए मदीना शरीफ, तो जब यहाँ रहते थे तो उन्होंने ट्रैक्टर खरीदवाए थे, बड़ी खेती थी तो उसी एतबार से ट्रैक्टर मंगवाए गए थे। अब तो ट्रैक्टर घर घर में हो गए, उस सब ट्रैक्टर किसी किसान के पास होता नहीं था, तो जर्मनी के हॉलैंड के और लंदन के ऐसे खास खास बड़ी बड़ी कंपनियों के ट्रैक्टर मंगवाए गए थे। तो उनकी देखभाल करना उनको बिल्कुल ऐसा ही होता है जैसे आजकल इस जमाने में कोई आदमी टोयोटा कार ले ले, कोई बड़ी कार ले ले, बड़ी गाड़ी ले ले, तो जैसे उसके लिए बड़े अहतमाम होता है ना, ऐसे ही उस जमाने में किसान के पास ट्रैक्टर होना बहुत बड़ी बात थी। उसकी सर्विसिंग के लिए कंपनी का आदमी आता था और कंपनी थी बाहर की अंग्रेजों की, तो जाहिर सी बात है कि जो उसका कारीगर था वो भी अंग्रेजी आता था। नाना मियाँ जब वो आ जाता था फार्म में काम करने के लिए, मालूम है कि वो आ गया है अब रात में रहेगा सुबह में काम करेगा फिर उसके बाद, तो सुबह में जो उसकी कंपनी का 8 बजे का वक्त था काम करने का, वो सारे मशागिल छोड़ करके सीधा पहुंच जाता था अपनी ड्यूटी पर।
नाना मियाँ, अरे भाई नाश्ता कर लो, ये कर लो, जरा से चलो वहाँ तफरी हो जाती है, फिर आकर के कर लेना। अंग्रेजों का भी बड़ा रुतबा था उस जमाने में, हुकूमत भी नहीं की थी तो हिंदुस्तानियों के लिए अंग्रेज तो बड़े थे ना, चाहे वो उनका मैकेनिक ही हो, कारीगरी ही क्यों ना हो। तो अब ये होता था कि भाई एक अंग्रेज आया है तो जरा सा ऐसे ख्याल कर लो, ऐसे देख लो। लेकिन नाना मियाँ उसके लिए चाहते थे कि वो अपने उस वक्त में थोड़ा एक घंटा देर से जाए, मगर नहीं तैयार नहीं होता था। वो कहता था कि ये कंपनी का वक्त है, इस वक्त में कुछ नहीं। तो कंपनी तो निगरानी नहीं कर रही थी, लेकिन वो उस वक्त में कुछ भी नहीं करता था सिवाय काम के। ये इस मुसलमानों को करना चाहिए था ना, ये मुसलमानों की सिफत होनी चाहिए थी, लेकिन इस सिफत को उन्होंने ले लिया अपने कारोबार के लिए, तो सारी दुनिया में छा गए, सारी दुनिया में अपना सौदा बेच लिया। आदमी इन्हीं सब चीज़ों की कदर करता है, इन्हीं सब चीज़ों पर भरोसा करता है। तो बहरहाल इसीलिए मौलाना थानवी फरमाते थे कि दुनिया की जो गैर मुस्लिम कौमें हैं, अगर उनको तुम तरक्की करता हुआ देखो तो ये कुफ्र की वजह से तरक्की नहीं की उन्होंने, उन्होंने इस्लामी तालीमात कुछ अपना ली हैं जिनकी वजह से उनको तरक्की हुई है। और मौलाना फरमाते थे कि अगर मुसलमानों को कहीं डूबता हुआ देखो तो उनके इस्लाम की वजह से वो नहीं डूबे हैं, उन्होंने कुछ कुफ्र की बातें अख्तियार कर ली हैं जिसकी वजह से डूबे हैं। आप समझ रहे, इस्लाम में तो कोई ऐसी बात है ही नहीं जिसकी वजह से इस्लाम मुसलमान डूबे। इस्लाम में तो हर वो बात है जो तरक्की की है। अब जैसे शजाअत है, मर्दानगी है, जमा मर्दी है, ये अगर हमारी कौम में पैदा होगी तो हम हारेंगे या जीतेंगे? जाहिर सी बात है जीतेंगे। अगर वक्त की पाबंदी हो, वादे का वफा हो, अमानत में खयानत ना हो, अहद का लिहाज हो, बहुत सी चीज़ें हैं जिनके बारे में। अब आप देखिए हदीस शरीफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तकरीरों में ज़्यादातर जो बात दोहराते थे, बाज़ बातें ऐसी थी जिनको आप अक्सर तकरीरों में फरमाते थे, तो जो दो लफ्ज़ आप अपनी तकरीरों में ज़्यादा दोहराया करते थे, जब भी कोई तकरीर करने के लिए खड़े हों तो एक दो बात बार बार सुनाते थे लोगों को, वो क्या थी? फरमाते थे ला दीना लिमल्ला अहदला, जो आदमी अहद की पाबंदी ना करे उसके पास दीन नहीं है। वला ईमाना लिमल्ला अमानत अल्लाह, और जिस आदमी में अमानत का एहतमाम ना हो उसके अंदर ईमान नहीं है। ये दो बात आप अपनी अक्सर तकरीरों में फरमाया करते थे। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम कहीं हार रहे हैं तो हमने अपनी कुछ चीज़ें छोड़ दी हैं। अब अंग्रेज़ों ने सफाई का निज़ाम बनाया, मौलाना थानवी ने किस्सा भी लिखा है, चूँकि हमने ज़्यादा उन्हीं की किताबें पढ़ी हैं तो इसलिए हम बार बार उन्हीं का नाम ले लेते हैं। मौलाना ने लिखा है कि एक मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए एक अंग्रेज़ आया, वो मुसलमान हो गया था, इस्लाम कबूल कर लिया था, मस्जिद में गया नमाज पढ़ने के लिए। उस मस्जिद में जो वजूखाना था वो बहुत ही गंदा था, काई भरी हुई थी उसमें और नाक वगैरह की रेजिश थी और क्या क्या था उसके अंदर। तो जो वजू किसी गंदे वजू खाने में हो सकता है वही सब था उसमें। आजकल का जो टोटी का निज़ाम है वो भी नहीं हो, टाइल भी लग जाती है आजकल, तो वो सब नहीं था। किसी ऐसी ही मस्जिद में बेचारा नमाज पढ़ने गया तो उसने देखा कि बहुत ही गंदा वजू खाना है, तो उसको अच्छा नहीं लगा, तो उसने सोचा कि सफाई कर दें इसकी। किसी और से तो कहा नहीं, खुद ही सफाई में लग गया कि इसको साफ कर दें। तो जो नमाजी वहाँ नमाज पढ़ने के लिए आ रहे थे उनमें से एक जुमला क्या बोला कि देखो मुसलमान तो हो गया मगर अभी इसकी ईसाइयत गई नहीं इसके अंदर से, मुसलमान तो हो गया मगर अभी इसकी अंग्रेजियत इसके अंदर से गई नहीं। मतलब ये कि जब तक साफ नहीं कर लेंगे, जब तक वजू नहीं करेंगे, जब तक नमाज नहीं पढ़ेंगे, ये वाली बात। तो इसका मतलब है कि गंदगी और हमने दोस्ती कर ली है। इस्लाम में गंदगी और इस में दोस्ती है ही नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने घर के सामने साफ रखा करो, यहूदियों की तरह मत हो जाओ कि अपने घर के सामने गंदगी रखो। तो इसका मतलब है कि यहूदी गंदगी रखते थे, मुसलमानों को मना किया गया कि मत उनकी तरह रहो। तुर्की की तारीख आप पढ़िए, तुर्की में इस्लाम बहुत बाद में आया ना, तुर्की में तो बहुत मुद्दत के बाद आया, 300-400 साल के बाद आया। तो तुर्की में जब इस्लाम तो पहले आ गया लेकिन हुकूमत कायम हुई, जो वहाँ पर खिलाफत कायम हुई वो 300-400 साल 500 साल के बाद आई है। तो तुर्की में जब मुसलमानों की खिलाफत कायम हुई तो पूरा तुर्की मुसलमानों की तहजीब का एक मजहर बन गया। अब आप कभी तुर्की की तारीख पढ़िए, उसमें क्या लिखा है देखिएगा कि पूरे तुर्की में, सिर्फ किसी गांव मोहल्ले और शहर की बात नहीं हो रही है, लिखा है पूरे तुर्की में अगर किसी घर के सामने गंदगी नजर आ जाती थी तो ये इस बात की अलामत थी कि वो घर किसी यहूदी का है या ईसाई का है, मुसलमान का घर हो ही नहीं सकता था। वो ऐसी तारीख में लिखा हुआ है कि मुसलमान का घर हो ही नहीं सकता था वो अगर किसी घर के सामने गंदगी नजर आ जाए। और लिखा है कि पूरे तुर्की में
ये माहौल था कि अगर मर्द और औरत, यानी वहां पर बाजारों में अव्वलन तो औरतें जाती नहीं थी, और अगर कोई औरत चलती फिरती कहीं नजर आ गई तो ये इस बात की अलामत थी कि यह औरत कहीं बाहर से आई है। दूसरी बात क्या है कि अगर किसी मर्द को किसी औरत से गुफ्तगू करने की नौबत आती थी तो औरत का रुख इधर और मर्द का रुख इधर, इस तरह दोनों आपस में गुफ्तगू करते थे। और वो कौन सी गुफ्तगू, जैसे किसी को रास्ता पूछना है या कोई बात कहनी है या कुछ करना है, तो ये एहतमाम था पर्दे का। तो वो जो दौर था मुसलमानों का, वो जब वो सेहतमंद थे, जब वो सफाई सुथराई वाले थे, जब वो मामलात में ठीक थे, जब अकायद में ठीक थे, जब अमाल में ठीक थे, तो दुनिया उनके कदमों के नीचे आती चली जा रही थी। इसलिए ये समझना कि इस्लाम होने की वजह से हम गोते में जा रहे हैं, गोता खा रहे हैं और हम गड्ढे में गिर रहे हैं, ये तो गलत है ना। मौलाना थानवी ने फरमाया कि जब भी किसी कौम को तरक्की करता हुआ देखो तो देखो उन्होंने इस्लामी सिफात में से कुछ सिफात को अपना लिया है जिसकी वजह से वो तरक्की कर रहे हैं। और जब भी मुसलमानों को कहीं डूबते हुए देखो तो ये समझो कि उन्होंने गैर मुस्लिमों के कुछ औसाफ को अपने अंदर अपना लिया है जिसकी वजह से वो डूब रहे हैं। ठीक, अब हम मतलब ये इंतहाई है कि किसी मस्जिद की नाली साफ करने वाला अंग्रेज वो मुसलमान होने के बाद नाली साफ कर रहे और उसको मुसलमान ये कह दे कि ये अपनी अंग्रेजियत की वजह से सफाई कर रहा है। इसका मतलब है कि मुसलमान और गंदगी तो लाजिम मलजूम है, मुसलमान की मस्जिद तो गंदी ही होनी चाहिए थी, अंग्रेज है इसलिए सफाई कर रहा है, ये तो बहुत ही हद वाली बात हो गई ना। इसलिए ये बात कही जा रही है कि हमें इन सब चीजों पर नजर रखना चाहिए। तो एहसान किसको कहते हैं? एहसान के माना है हर अमल को जिस तरह अल्लाह ने उस अमल को करने का हुक्म दिया है और अल्लाह को जैसा वो अमल पसंद है उसी तरह से करने की कोशिश करना, ये सोच करके कि अल्लाह जैसे हम देखते हैं अगर अल्लाह को तो करते हैं अल्लाह का दिखा करके, अगर हम नहीं दिखा करके करते हैं, नहीं देख रहे हैं अल्लाह को लेकिन अल्लाह तो हमें देख ही रहा, तो बस इस तसव्वुर के साथ उस अमल को बेहतर बना करके अदा करने की कोशिश करना, इसी को क्या कहते हैं? एहसान कहते हैं। अगर ये मजमून आप हजरात समझ गए हैं आज के इस दर्स में तो जानते हैं आपने क्या समझ लिया? आपने खानकाह में जो सबक पढ़ाया जाता है बरसों में जाकर के लोगों को हासिल होता है वो सबक पढ़ाया आपने। किसी भी अल्लाह वाले के पास लोग जाते हैं अगर तो यही हासिल करने के लिए जाते हैं कि मुझे ईमान भी पता है, मुझे इस्लाम भी पता है, मुझे अहकाम भी पता है कि अल्लाह के अहकाम क्या हैं, लेकिन किसी भी हुक्म पर अमल करने में इस एहसानी कैफियत नहीं पैदा हो पा रही है, बस इसी कैफियत को पैदा करने के लिए जाते हैं। और अगर किसी शख्स को यह कैफियत हासिल हो जाए तो फिर उसको किसी पीर की किसी बुजुर्ग की जरूरत ही नहीं है। अगर किसी मुसलमान को अपने हर अमल में एहसानी कैफियत हासिल हो जाए तो उसको किसी पीर की जरूरत नहीं है, वो तो खुद ही पीर हो गया। सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि जब से मुझे शुऊर हुआ मैंने कभी भी कोई काम अपने नफ्स के लिए नहीं किया। इसका मतलब क्या है कि उन्होंने हर काम को अल्लाह के लिए ही किया, उन्होंने खाना भी खाया तो अल्लाह के लिए ही खाया। तो ये कब होगा? जब हम अपने आप को एक मिशन पे समझेंगे। ये हो सकता है हमारे लिए भी हो सकता है, हम भी कर सकते हैं, लेकिन जिस दिन हमें यह एहसास हो जाए कि हम यहां सिर्फ खाने पीने सोने जागने के लिए नहीं आए हैं बल्कि हम यहां एक मिशन पर हैं, तो बस वो जैसे ही मिशन का ख्याल होगा कि हम एक मिशन पर हैं, तो हमने उस ऑफिसर की एक मिसाल दी थी ना जो एक वफादार ऑफिसर होता है, और हमने उस अंग्रेज की मिसाल दी थी ना कि जो अपने वक्त का इतना पाबंद था कि अगर नाश्ता जो है वो 8 बजे उससे पहले मिल गया तो खा लिया, और अगर नाश्ते में देर हुई और ये हुआ अच्छा चलो भाई नाश्ता कर लो काम तो हो ही जाएगा, वो बिल्कुल छोड़ करके उठ जाता था, नहीं ये वक्त ड्यूटी का है, इस वक्त में कुछ नहीं, तो उसकी कौन निगरानी करता था? कोई निगरानी नहीं करता था, लेकिन वो ड्यूटी के वक्त में ड्यूटी और खाने और तफरी के वक्त में खाना और तफरी, ये उसका एक मिजाज बना हुआ था। यही चीज हम लोगों को भी हासिल हो जाए कि हम लोग भी समझें कि हम लोग एक मिशन पर हैं, एक ड्यूटी पर हैं, एक जिम्मेदारी पर हैं, तो फिर हर चीज हमारी बिल्कुल अपनी पटरी पर आ जाएगी। और जब हम सोचते हैं कि खा लिया पी लिया सो लिए जाग बस यही हमारी जिंदगी का मिशन था और हो गया, तो फिर गफलत भी है, सुस्ती भी है, कमजोरी भी है। अब आपको गौर करना चाहिए कि आखिर ये अल्लाह वाले लोग जो होते हैं इनको क्या हो जाता है कि इनको रात में 3 घंटे 4 घंटे सोने के बाद फिर इनको सोने की नौबत नहीं आती, क्या करते हैं ये लोग? 4 घंटे अगर सो लिए उसके बाद तो फिर ये सो नहीं पाते, उठ जाते हैं, तहज्जुद पढ़ते हैं, फज्र की नमाज पढ़ते हैं, तिलावत करते हैं, फिर आगे के जो मामूलात होते हैं वो करते हैं, दिन भर अपने को किसी ना किसी काम में मशगूल लगते हैं। आप उनके पास जाइए तो वो आपके लिए अपने आप को फारिग करते हैं,
फिर वो आप उनसे कुछ पूछिए तो वो आपको बताते हैं। फिर उनसे सवाल कीजिए कि सर हमने आपसे इतना सवाल किया, इतना आपका वक्त लिया, आपका कुछ पेमेंट तो किया नहीं। तो कहते हैं कि ये मेरा काम है, मेरी खिदमत है, मेरी ड्यूटी है। तो ये अल्लाह वाले लोग अपने आप को लोगों के लिए फारिग क्यों करते हैं? क्या उनकी ड्यूटी है, क्या उनका मिशन है? यही ड्यूटी और ये मिशन जो है, जब हर मुसलमान को इसका एहसास हो जाएगा तो काया पलट जाएगी। हर मुसलमान ड्यूटी पर है, लेकिन क्या ड्यूटी है यही उसको पता नहीं है। तो ईमान और इस्लाम और एहसान तीन चीजें हो गई। उस तो जब आपने ये तारीफ की तो उसने कहा सदकता, आपका जवाब सही है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि हम लोगों को ताज्जुब हो रहा था कि सवाल कर रहा है और सवाल के जवाब में उसको ये करना चाहिए था कि जी मुझे सवाल का जवाब समझ में आ गया, ठीक है। ये तो तस्दीक कर रहा है, जैसे लगता है कि कोई मुमतहिन हो या कोई उस्ताद हो। उसके बाद फिर उसने सवाल किया, उसने कहा कि उसने कहा कयामत कब आएगी, मतसा कयामत कब आएगी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके जवाब में फरमाया मल मसूल अनहा बिअलम मिनसाइल। इसका जवाब सवाल करने वाले को जितना मालूम है उससे ज्यादा जवाब देने वाले को नहीं मालूम है। मतलब यह कि अगर तुमको जो मालूम होगा बस उससे उतना ही जवाब मुझे भी मालूम है, उससे ज्यादा मुझे नहीं मालूम है। और उसका जवाब क्या है आपको भी मालूम है, सबको मालूम है। कयामत कब आएगी ये अल्लाह के अलावा किसी को नहीं मालूम है। कब अल्लाह हुक्म देंगे इस्राफील अलैहिस्सलाम को सूर फूंकने का, ये तो अल्लाह ही को मालूम है ना। तो वो बात तो किसी फरिश्ते को भी नहीं मालूम है। तो जवाब आपने ये दिया कि सवाल करने वाले को जितना इल्म है इस सवाल के जवाब का, उससे ज्यादा इल्म जवाब देने वाले को नहीं है। इसलिए अब सवाल बदलो अपना। तो फिर उन्होंने सवाल बदला, उन्होंने कहा कि अच्छा बता दिए कयामत की अलामतें क्या हैं, निशानियां क्या हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कयामत की निशानी यह है कि जब अंतरल हुफातल उरात, जब नंगे बदन नंगे पैर चलने वाले लोगों को तुम देखो कि वो बड़ी बड़ी इमारतें बनाने लगे हैं। ये ततावलूना फिल बुनियान, जब नंगे पांव चलने वाले और नंगे बदन रहने वाले लोगों को देखो कि वो बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची इमारतें बनाने वाले लगे हैं। तो आपने फरमाया कि, और फिर उसमें दो तीन अलामतें आपने और भी फरमाई। उसमें एक अलामत आपने ये भी फरमाई कि जब तुम देखो कि बांदियां अपनी मालिकाओं को जनने लगी हैं, यानी लौंडियां जो हैं वो जिन लड़कियों को जन रही हैं, पैदा कर रही हैं, वो लड़कियां उनकी मालिका बन जाती हैं, उनके ऊपर हुक्मरानी करने लगी हैं। ऐसे ही एक दो अलामतें आपने और भी बयान फरमाई। फिर उसके बाद उसने कहा कि आपका जवाब सही है, फिर वो उठा और चला गया। तो हम लोग ताज्जुब में थे कि ये क्या किस्सा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर हम लोगों की तरफ मुतवज्जे हुए, आपने फरमाया कि जानते हो ये कौन था? तो हमने कहा कि नहीं। आपने फरमाया जिब्रील अमीन थे, ये आए थे तुमको तुम्हारा दीन सिखाने के लिए। अब दीन सिखाने का मतलब ये हुआ कि ईमान सिखा दिया, इस्लाम सिखा दिया, एहसान सिखा दिया और कयामत की कुछ निशानियां बता दी। तो मोटा मोटा दीन तो सिखा ही दिया उन्होंने। अब नमाज कैसे कायम करेंगे, तो नमाज के सारे मसाइल, पाकी नापाकी के मसाइल सब नमाज के साथ जुड़े हुए हैं। इसी तरह से रोज़ा कैसे रखेंगे, तो रोज़े के मसाइल, ज़कात कैसे देंगे, तो ज़कात के मसाइल, हज कैसे करेंगे, तो हज के मसाइल, वो सब तो अब काम आगे शुरू होंगे। इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके अलावा जितनी तालीमात दी हैं उन सारी तालीमात को, तो ये सब चीज़ें जो हैं खुलासे के तौर पर ये बात हुई कि ईमान और इस्लाम और एहसान इन तीनों के फर्क को समझना जरूरी है। अब देखिए ये देहाती जो थे ये क्या कहते थे कि हम ईमान लाए। तो अल्लाह ताला ने कहा कि आप इनसे कहिए कि तुम ईमान तो लाए नहीं, अलबत्ता ये कहो कि हमने हथियार डाल दिए, यानी हम झुक गए हैं, फरमा बरदार हो गए और ईमान अभी तुम्हारे दिलों में दाखिल नहीं हुआ। और अगर तुम वाकई अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करोगे तो अल्लाह तुम्हारे अमाल के सवाब में जरा भी कमी नहीं करेगा, यकीनन अल्लाह बहुत बख्शने वाला बहुत मेहरबान है। फिर फरमाते हैं कि अब ईमान है क्या, तो आगे बताते हैं कि ईमान लाने वाले तो वो हैं जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल को दिल से माना है, फिर किसी शक में नहीं पड़े। दिल से माना और किसी शक में नहीं पड़े। ईमान की, ईमान के माने होते हैं यकीन के। ईमान की पहचान ही है, अगर किसी आदमी को अपने ईमान का इम्तिहान लेना हो कि मेरा ईमान मजबूत है या नहीं है, तो क्या करे? इम्तिहान तो अल्लाह ताला ही लेने वाले हैं, इसका बंदे को तो अख्तियार है भी नहीं।
लेकिन आदमी को एक फिक्र होती है ना कि मेरा ईमान कमजोर है या मजबूत है, तो इसको देखना चाहिए कि मैंने जिन बातों को ईमान में यकीन किया है, जिन बातों पर यकीन किया है ईमान में, यानी गैब की चीजों पर यकीन करने को ईमान कहते हैं ना, वो मिसाल के तौर पर आखिरत है। आखिरत पर मैंने यकीन किया कि है, तो मुझे देखना यह चाहिए कि कभी भी कोई भी साइंसी तहकीक साइंस के नाम पर आए, रिसर्च के नाम पर आए, या किसी भी बड़े से बड़े शख्स का कोई जुमला आए हमारे सामने, दुनिया के किसी भी बड़े आदमी का, जो आखिरत में शक पैदा करता हो, तो जब वो जुमला हमारे सामने आता है तो हमें शक होता है या नहीं होता, हमें जरा भी अपने ईमान में कोई बदलाव महसूस होता है कि नहीं? अगर हमारा यकीन जहां पर था वहीं टिका हुआ है, जरा भी बदलाव नहीं आता, और हमें लगता है कि ये जितने हैं सब बकवास हैं, गलत कह रहे हैं, इनमें से किसी की भी दलील का कोई एतबार नहीं है, और हम अपने यकीन और ईमान पर उसी तरह कायम है जैसे था, तो इसका मतलब है कि हमारा ईमान मजबूत है। और अगर हमें किसी की तहरीर पढ़ करके, किसी का मजमून पढ़ करके, किसी की बात सुन करके, तकरीर सुन करके हमारा ईमान डगमगाने लगता है कि है नहीं है, हो सकता है ना हो, हो सकता है कि मरने के बाद हमें यूं ही खत्म हो जाए, किस्सा खत्म हो जाए, कुछ ना रहे, अगर डगमगाने लगते हैं इधर उधर, तो इसको कहते हैं ढुलमुल यकीन। तो अगर ढुलमुल वाला यकीन है तो फिर इसका मतलब यह है कि ईमान अभी नहीं है। ठीक, ईमान की पहचान ही यह है कि यकीन इस दर्जे का हो जाए कि उसमें किसी शक पैदा करने वाले से शक पैदा ना हो, कहीं दिल इधर उधर भटके ही नहीं, बिल्कुल अपनी जगह पर टिका रहे, डटा रहे, इसको कहते हैं ईमान। तो यही कह रहे हैं कि ईमान लाने वाले तो वो हैं जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल को दिल से माना है, फिर किसी शक में नहीं पड़े, चाहे वो शक पैदा करने वाला कोई भी हो। साइंस जब लोगों ने पढ़नी शुरू की है तो साइंस ने बहुत से पहले जो ख्यालात चलते थे लोगों के दिलों में, चूंकि उनके खिलाफ प्रूफ कर दिया साइंस ने, तो उसकी वजह से बहुत से लोग भटक करके इस जगह पे पहुंच गए कि जो चीजें ईमानियात का हिस्सा हैं वो भी ऐसे ही पुराने ख्यालात हैं। दो बातें हैं, साइंस में जब साइंस नाम है ना प्रूफ करते हुए किसी बात को कहने का, दो तरह की साइंस होती है ना, एक थ्योरिकल होती है, यानी हम किसी चीज का एक अंदाजा कायम करते हैं, एक थ्योरी बनाते हैं, वो थ्योरी साबित है या नहीं साबित है अभी इस पर कोई बात नहीं है, और एक होती है साइंस कि हमने उस थ्योरी को प्रूफ कर दिया है दलील से, मुशाहिदा करा दिया है, इसको साबित कर दिया है, इसको रियाजी के उसूलों से, हिसाब के उसूलों से, किसी भी मैथमेटिक्स वगैरह से, किसी तरह से भी हमने प्रूफ कर दिया कि यही सही है। तो साइंस का दो हिस्सा होता है ना, अब इसमें जो थ्योरी वाला हिस्सा होता है उसमें कुछ चीजें ऐसी जब साइंस ने साबित कर दी जो हमारे पहले ख्यालात को से टकराने वाली और उसको मिटाने वाली थी, तो हमने वहां से क्या निकाला उसके आगे का सबक कि साइंस ने पिछले तमाम ख्यालात को धो डाला। अब जितनी बातें मजहब के नाम पे हो रही हैं सब वहमी हैं, फर्जी हैं, लोगों के तजर्बात हैं, मजहब वजहब कुछ नहीं है, हकीकत इसकी कुछ भी नहीं है। तो इस तरह की बातें सोच करके उन्होंने ईमानियात पर भी हमला कर दिया, जबकि कहीं भी साइंस ने ईमानियात से कहीं टकराव नहीं पैदा किया है। जिन चीजों पर हम ईमान लाते हैं उसमें साइंस ने कहीं भी टकराव नहीं पैदा किया है, बल्कि साइंस से कुछ उसकी तायीद हुई है, उसके खिलाफ नहीं हुआ है कहीं भी। इस बात को जितने भी हमारे बड़े फलसफा हैं सब ने बिल्कुल दलीलों के साथ किताबों में इसको लिख करके साबित कर दिया है कि टकराव साइंस का इस्लाम से किसी भी जगह पर हुआ ही नहीं है। इस्लाम के किसी भी हुक्म से, किसी भी अकीदे से साइंस का कोई टकराव नहीं हुआ, इसलिए कि साइंस का दो हिस्सा है, एक हिस्सा है वो फर्जी, एक थ्योरी कि ये हो सकता है, साइंस का एक हिस्सा वो है, जैसे बिग बैंग जो कहते हैं, बिग बैंग हो सकता है, हुआ है, इसको प्रूफ कोई नहीं कर सकता, एक थ्योरी है कि ऐसा हुआ होगा, इसको प्रूफ कोई नहीं कर सकता कि ऐसा ही हुआ था, समझ रहे हैं ना? तो ये थ्योरी है, इस थ्योरी का इस्लाम से कोई टकराव है? कहीं टकराव नहीं है। ये दुनिया करोड़ों साल पहले पैदा हुई होगी, ये इस थ्योरी का और आदम अलैहिस्सलाम 10,000 साल पहले इस दुनिया में आए, इसमें कोई टकराव है? नहीं ना है। दुनिया पता नहीं कब अल्लाह ने बनाई है, इसके बारे में कभी कहीं ना कुरान पे ना हदीस में कि कब बनाया हमने, लेकिन दुनिया बनने के बाद
इस दुनिया में आदम अलैहि सलाम कब आए हैं, इसके लिए इंसानों का वजूद कब हुआ है इस दुनिया में, इसकी तारीख ज्यादा से ज्यादा जो मिलती है वो 10,000 साल के अंदर की मिलती है, उससे पहले इंसानों की तारीख नहीं मिलती है। तो साइंस कहीं भी इंसानों से टकराती, इस्लाम से टकराती नहीं है। आदम अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि इनका पुतला हमने मंगवाया, इनको बनाया, बना करके इसमें रूह फूंकी, इसके अलावा बाकी जितने जानवर हैं सबको जमीन पे बना दिया, जितने पेड़ हैं पौधे हैं सबको जमीन पे यूं ही बना दिया। आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह को बनाना हुआ तो आदम अलैहिस्सलाम के साथ ये खसूसियत हुई, इसी मिट्टी से बने हैं ना आदम अलैहिस्सलाम, हमारा अकीदा है ना इसी मिट्टी से बने हैं, इसी जमीन से बने हैं ना। तो उनका जमीन से पैदा होना, इसी जमीन में दोबारा जाना, फिर दोबारा इस जमीन से निकाला जाना, ये इस्लामी अकीदा है। इस अकीदे में साइंस कहीं भी कोई रुकावट डालती हो तो मुझे बताइएगा। तो जो प्रूफ साइंस है, प्रूफ साइंस, उसमें और इस्लाम में कहीं कोई टकराव नहीं है। और जो थ्योरिकल साइंस है जिसमें कुछ चीजें मानी गई हैं कि ये हो सकता है, ऐसा हुआ होगा, उसमें और इस्लाम के किसी बात में अगर टकराव हो तो किसको मानेंगे? इस्लाम को मानेंगे ना। क्यों? इसलिए कि हम अकीदा, हमारा अकीदा है कि अल्लाह की बनाई हुई कायनात है और अल्लाह का बनाया हुआ निजाम है और ये कुरान पाक की एक एक आयत सच्ची है। तो इसमें और उस सच में जो दुनिया में हो रहा है दोनों में कोई टकराव नहीं हो सकता, ये दोनों सच एक ही होंगे। अल्लाह ने जितनी बातें कुरान पाक में बयान की हैं वो सब सच है ना, और दुनिया में जो कुछ भी हो रहा होगा वो भी सच होगा। इन दोनों सच में कभी टकराव नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता। और इस चीज को लोगों ने किताबें लिख करके, उलमा ने इसको प्रूफ भी कर दिया, साबित भी कर दिया कि इस्लाम के किसी भी अकीदे से साइंस का कोई भी नजरिया नहीं टकराता। लेकिन साइंस के नजरिए से कौन सा नजरिया मुराद है? जो प्रूफ वाला है, जिसको साइंस साबित कर चुकी है, उसमें इसमें कोई टकराव नहीं होता। टकराव कहां पर होता है? जो साइंसदान फर्जी एक नजरिया बनाते हैं कि ये हुआ होगा, ऐसा हो सकता है, जैसे वो कहते हैं कि 20 करोड़ नूरी साल पे और इतने करोड़ नूरी साल पे हमने ये देखा और हमें ये मिला, तो वो उन्होंने जो कुछ देखा अभी ये वहम के दर्जे में है उनका, ना उन्होंने उसको छुआ है, ना देखा है, ना समझा है, ना करीब गए हैं, अभी ये सब वहम है। और अभी इस सिलसिले में बहुत सी बातें की जा सकती हैं, मगर ये उसका मौजू नहीं है इस वक्त। अभी तो हम लोग जो बात कर रहे हैं वो दूसरी बात हो रही है, वो बात ये हो रही है कि इन नमल मोमिनों ना, ईमान किसको कहते हैं कि शक ना पैदा हो, और ये शक पैदा करने वाले कौन हो सकते हैं? अब कोई देहाती तो आकर के शक पैदा नहीं करेगा, कोई साइंटिस्ट ही शक पैदा करेगा, वो अपने दलायल लेकर के आएगा, कहेगा कि देखो हमारी साइंस ये कह रही है और तुम्हारे मजहब में ये कहा गया है, तो इसलिए हमारी साइंस ने तुम्हारे मजहब को तोड़ दिया। ये एक जिसको कहते हैं ना थ्योरी है, तो जो थ्योरी साबित नहीं होती है उस थ्योरी से इस्लाम के किसी अकीदे पर हमला नहीं किया जा सकता, और जो थ्योरी साबित हो चुकी है दलायल से उस थ्योरी में और इस्लाम में कहीं कोई टकराव नहीं हुआ है। बल्कि अगर यह कहा जाए कि जो चीजें इस्लाम में कही जाती थी वो और वाजे होकर के आ गई हैं इस साइंसी तहकीकात की रोशनी में, तो इसको कहा जा सकता है। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेराज में जाना, मेराज में सातों जमीन आसमान यानी जमीन के हदूद से निकलना, आसमान पर जाना। मौलाना थानवी नवरल्लाह मुर्कदऊ को एक साहब ने कहा कि हजरत अखबार में निकला हुआ है कि लोग चांद पे पहुंच गए, तो मौलाना ने कहा कि चांद पे पहुंचे नहीं पहुंचे वो तो अलग बात है, लेकिन जब साइंसदानों ने इस चीज को मान लिया कि चांद पे पहुंच सकते हैं तो ये तो बड़ी खुशी की बात है। अभी तक जितने फलासफा थे वो यही इनकार करते थे कि जमीन की हुदूद से कोई ठोस चीज बाहर नहीं जा सकती। जो जमीन का महवर है, एक तो जमीन का अपना दायरा, वो जमीन जब चक्कर ऐसे काटती है तो उसके गिर्द एक महवर बनता है ना, उसका जो हाला बनता है उस हाले से कोई चीज बाहर नहीं जा सकती है। तो अगर ये कह रहे हैं साइंसदान कि रॉकेट बाहर जा सकता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि कोई मखलूक, कोई ठोस चीज इस जमीन की हुदूद से बाहर जा सकती है। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अगर ये हमारा अकीदा है कि आप तशरीफ ले गए, तो अब ये तो साबित हो गया ना कि जा सकते हैं, साइंसदानों ने मान लिया। अब अगला मरहला ये है कि कैसे जा सकते हैं, तो कैसे वाली बात फिर वहीं आ जाएगी कि मौजजे जो अंबिया से होते हैं कैसे होते हैं। अगर ये कहो कि अंबिया ने किया मौजजा तो वो उनके बस की बात नहीं है। अगर ये कहो कि अंबिया ने नहीं अल्लाह ने किया, तो अल्लाह के इख्तियार में जब पूरी दुनिया ही बनाना है तो ये क्यों नहीं हो सकता। तो अगर एक इंसानों की बनाई हुई रॉकेट इस दुनिया के हुदूद को पार करके कहीं जा सकती है, तो जो अल्लाह का अपना निजाम है, जिस निजाम से फरिश्ते आते हैं और जाते हैं,
जिस निजाम से सारी कायनात चलती है, उस निजाम से अल्लाह के रसूल क्यों नहीं सफर कर सकते? खुली बात है कि वो मेराज क्यों नहीं हो सकती है? हजरत अबू बकर का ईमान देखिए, वहां तो कोई साइंस ही नहीं थी। अबू जहल बहुत खुश हुआ, उसने कहा कि देखो आज कैसी बात हो गई है, बहुत खुशी में झूमता हुआ निकला कि आज तो इनके मुंह से ऐसी बात निकल गई है कि कोई भी नहीं मानेगा। हजरत अबू बकर उधर से कहीं गए हुए थे मोहल्ले में, वहां से वापस आ रहे थे, मिला रास्ते में, बड़ा खुश। अरे सुना भाई तुमने, तुम्हारे साहब ने क्या कह दिया? भला बताओ ऐसा हो सकता है कि कोई आदमी यहां से बैतुल मुकद्दस तक चला जाए, मुल्क शाम तक चला जाए और रातों रात, और फिर वहां से सातों आसमानों की सैर करे और फिर वापस आ जाए, ऐसा हो सकता है? तो हजरत अबू बकर ने फरमाया कि ये बात अगर उन्होंने कही है तो हो सकती। अब वो हक्का बक्का रह गया कि इतनी बड़ी मुश्किल बात कैसे उन्होंने तस्लीम कर ली फौरन एक लम्हे में। हजरत अबू बकर का कमाल देखिए कि ये बात उनको अल्लाह के रसूल की जबान से नहीं मिली थी, एक काफिर के मुंह से उन्होंने सुना था ये जुमला। ये देखने वाली बात है कि उन्होंने ये जुमला एक काफिर के मुंह से सुना था, और काफिर भी जो दुश्मन था, लेकिन उन्होंने कहा कि अगर ये अल्लाह के रसूल का कलाम है तो सच्चा है, इसलिए कि उससे ज्यादा एक मुश्किल बात है जिस पर हम ईमान ला चुके हैं। जब उन्होंने हमसे ये कहा कि हमारे पास अल्लाह का फरिश्ता आया और उसने हम इंसान से एक राब्ता किया, एक इंसानों में से किसी इंसान से फरिश्ते ने राब्ता किया और कहा कि तुमको हम वही भेजेंगे और तुमको पैगंबर बनाते हैं, तुमको दीन की तबलीग के लिए तय करते हैं, तो ये ज्यादा मुश्किल बात थी जो पहली थी। हमने जब उसे मान लिया, अब ये उससे आसान बात है कि वो फिर अल्लाह अपने अख्तियार से, अपनी कुदरत से अपने बंदे को कहां से कहां ले गया और कितनी मुद्दत में कहां पहुंचा दिया। अब आप जानते हैं साइंसदानों ने क्या साबित किया है, उन्होंने कहा कि वक्त का जो निजाम इस सैयारे पर है, दूसरे सैयारों के हिसाब से वक्त का निजाम बदल जाता है। उन्होंने कहा कि एक सैयारा ऐसा है कि उस सैयारे पर अगर आप एक घंटा गुजारेंगे तो इस सैयारे पर यानी इस जमीन के एतबार से 100-200 साल के बराबर हो जाएगा। सूरज के इर्द गिर्द फिरने वाला एक सैयारा ऐसा है कि उस सैयारे पर अगर आप एक घंटा गुजारेंगे तो इस जमीन पर आपका कई सौ साल गुजर सकता है, ये साइंसदानों ने कहा है। तो उनकी साइंसी तहकीकात तो और साबित कर रही है इस बात को कि इस्लाम में जो बातें कही जाती थी वो सब बिल्कुल हक हैं, मुमकिन है। तो इसलिए आपको ये बात का ख्याल रखना चाहिए। हम कभी कभी जब साइंस की कोई बात कहते हैं तो लोग ये सोचते हैं कि ये मुफ्ती साहब साइंस वाइंस तो कुछ जानते नहीं है, जबरदस्ती वही मौलवियों वाली बात कि ये हराम है, वो नाजायज है, वो गलत है। वो मौलवियों की ये बात नहीं है कि सब गलत है, मौलवियों की ये बात है कि उसमें जो गलत नजरियात है वो गलत है। साइंस पढ़ करके जब कोई लड़का ये कहता है अपने माँ बाप से कि हमारे पुरखे बंदर थे तो ये गलत है, आप समझ रहे हैं? जब साइंस पढ़ करके कोई आदमी ये कहता है कि ये नबी और मजहब और ये सारी चीजें गलत है तो ये गलत है। हम ये कहते हैं कि साइंस पढ़ो मगर उसे मुसलमान करके पढ़ो। मुसलमानों ने जब फलसफा यूनानियों का था फन, जब इस फन को इस्लाम में मुसलमानों ने लिया है तो पहले उसके जितने गलत नजरियात थे सबका रद्द किया है, उसको मिटाया है, बातिल किया है, तब उसके बाद फलसफे को अपनाया है, मंतिक को अपनाया है, पहले उसे मुसलमान किया है। तिब जब ले आए वहां से, यूनानियों से मुसलमान ले आए तिब, तो इन्होंने पहले तिब को उसकी गंदगी से पाक किया है। आप तिब यूनानियों की उठा करके देख लीजिए कि उन्होंने कितनी जगह पर यह लिखा है कि इस बीमारी में शराब पिलाओ, कितनी बीमारियों में लिखा है कि इस बीमारी में कि इसका इलाज यह है कि शराब पिलाओ। तो उस शराब से, बहुत सी निजासतों से, बहुत सी गंदगियों से पहले मुसलमानों ने उसको पाक किया, उसके बाद तब तिब को पेश किया दुनिया के सामने। आप कहेंगे कि ऐसा कौन सा तिब का इलाज होगा जो कहेगा कि शराब पिलाओ? अभी जो आपके हिंदुस्तान में आयुर्वेद के नाम से तिब चलती है, चल रही है, इस तिब में भी पेशाब पिलाओ, यूरिक एसिड का इलाज बताते हैं कि गाय का पेशाब पिलाओ, कहते हैं यूरिक एसिड खत्म हो जाएगा। तो पेशाब पिलाओ, गोबर खिलाओ, आप कहेंगे कि गोबर की क्या बात आती है इसमें? अभी जो हमारे वजीर आला का, जो वजीर आला की दूसरी हलफ बर्दारी हुई है इस मरतबा की लखनऊ में, तो उसके लिए जो हेलीपैड बनाया गया था जहां पर सारे लोग आकर के जिनका हेलीकॉप्टर उतरा है, उस हेलीपैड को गोबर से लिपा गया, ये पता है किसी को? पहले गोबर से उसकी लिपाई हुई है तब उस पर हेलीकॉप्टर उतरा है। तो गोबर को, पेशाब को, इस तरह की चीजों को दोबारा तिब में शामिल किया जा रहा है। मुसलमानों ने गंदी चीजों को, नापाक चीजों को और नशे वाली चीजों को तिब से निकाल लिया था ताकि लोगों को नुकसान ना हो।
एक बीमारी से निकल करके दूसरी बीमारी में ना पड़े। मगर फिर तिब में, अब ईसाई हैं, ईसाइयों की तिब में शराब शामिल है। अब कोई अपने तिब में पेशाब शामिल करे, भाई उसका अपना तरीका है, उसके बारे में हम नहीं कुछ कह सकते, वो शामिल करे। लेकिन मुसलमानों को क्या करना चाहिए, उन्हें अपनी तिब को पाक करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? पाक करना चाहिए। लेकिन अगर वो आंख बंद करके वो उसी तिब पे चले जा रहे हो तो क्या करें? अब अगर उलमा कुछ कहेंगे तो गलत कहेंगे, अगर वो टोकेंगे इस पर। तो ऐसे ही साइंस भी हम पढ़े चले जा रहे हैं, जो उनका सही गलत उल्टा सीधा सब कुछ है, पढ़े चले जा रहे हैं। हमने अपने बचपन में, हमारे घर में जो बच्चे, हम लोग जिस जमाने में खेलने की जो उम्र होती है, उस जमाने की बात है कि एक लड़की लखीमपुर से आई और उसने बात बात में ऐसे ही कहा कि हमारे इंसान पहले बंदर था। उस वक्त से लेकर के वो जुमला उसका आज तक चुभा हुआ है। अब हम सोचते ये हैं कि अगर हमारे मुसलमान लड़के कॉलेजों में जाते हैं, स्कूलों में जाते हैं, और उनका भी नजरिया यही बनता हो कि इंसान पहले बंदर था, तो उन्होंने आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश और उनकी उनका शरफ, उनकी फजीलत सब तो खत्म कर दिया, तो फिर उनके मजहब में क्या बाकी बचेगा? इस्लाम ने तो एक बहुत ही आला दर्जे का एक निजाम दिया था कि तुम्हारी पैदाइश यहां नहीं हुई है, तुम इस दुनिया में मिट्टी में नहीं मिलने वाले हो, तुमको अल्लाह ताला ने एक बहुत खसूसी शरफ और मनसब के लिए बनाया था, तुमको जन्नत में ले जाया गया, वहां तुम्हारी परवरिश हुई है, फिर वहां से तुम्हें भेजा गया है, और फिर उसके बाद तुमको वहां से दोबारा फिर ले जाया जाएगा। ये पूरा अकीदा है, एक निज़ाम है। इस निज़ाम को उस दिन हम बातिल कर देते हैं जब हम साइंस का ये सबक पढ़ते हैं और उस पर यकीन कर लेते हैं कि इंसान पहले बंदर था। इसका मतलब ये है कि जैसे जितने बंदर हैं जंगलों में, यही तो हमारे पुरखे हुए, यही तो हमारी कौम के और नस्ल के लोग हुए, तो फिर हमारे में और बंदर में क्या फर्क है? फिर जिना क्या है? फिर माँ बाप क्या है? फिर औलाद क्या है? फिर ये सारा निज़ाम ही खत्म हो गया ना। फिर तो हम यहाँ पे पैदा होंगे, बंदरों की तरह रहेंगे, बंदरों की तरह मर जाएंगे। आपको हम बता दें कि बंदरों की तहजीब लाई जा रही है, बंदरों के साथ दोस्ती है ना, और साइंस ने साबित किया कि इंसान पहले बंदर था, तो बंदरों की तहजीब लाई जा रही है, बाकायदा उसका एक निज़ाम बनाया जा रहा है कि किस तरह से इंसान को बंदर के साथ जोड़ा जाए, जानवरों के साथ जोड़ा जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने के जरिए से अल्लाह ताला ने इंसानों को इंसानियत के उस मकाम और शरफ तक पहुंचाया कि जहां पर फरिश्ते भी ताजीम के लिए झुक गए, उन्होंने सजदा कर लिया इंसानों का, इतना ऊंचा मकाम हुआ। और हमने उसको गिरा करके वहां तक पहुंचा दिया कि असफलुस्साफिलीन, अल्लाह ताला ने फरमाया कि लकद खलकनल इंसाना फी अहसनी तकवीम, हमने जब इंसान को बनाया तो एक जबरदस्त ढांचे पे बनाया, सबसे उम्दा ढांचे पे। लेकिन इंसान ने क्या किया? इसी से आपको वो मसला भी बता दें कि अगर कोई इंसान काला कलूटा भी हो और बहुत ही बशकल हो, लेकिन जब आईना देखे तो दुआ पड़े कि अल्लाह जैसे आपने हमें ये ढांचा उम्दा दिया है, इंसानों वाला ढांचा, ऐसे ही आप हमें अखलाक भी इंसानों वाले दे दीजिए। वो दुआ है ना, अल्लाहुम्मा हसन खुल्की कमा हसन ता जसदी, कि अल्लाह जैसे आपने हमें जिस्म अच्छा दिया तो अखलाक भी अच्छे दे दीजिए। मतलब ये कि जैसे आपने हमें इंसानों वाला जिस्म दिया है तो इंसानों वाले अखलाक भी दे दिए। ये मतलब नहीं कि जैसे आपने हमें हुस्न यूसुफ दिया है तो हमें वो बना दिए है। हुस्न यूसुफ यही है, हर इंसान में हुस्न यूसुफ है कि हम इंसानों के ढांचे पर हैं, जानवरों के ढांचे पर नहीं है। बनमानुस को देख करके लोगों ने कहा कि देखो यही रहा होगा इंसानों का पुरखा। इतनी अकल नहीं आई कि ये नहीं सोचा कि इंसानों की मुशाबहत कभी अल्लाह ने जानवर पैदा कर दिया। ये नहीं सोचा कि इसकी मुनासिबत से भी अल्लाह ने मखलूक पहले से पैदा कर दी थी दुनिया में। ये नहीं सोचा, ये सोचा कि यही रहा होगा, यही तरक्की करके इंसान बना होगा। तो बहरहाल अक्ल की खराबी है, साइंस के साथ साथ इंसान की कुछ अक्ल की खराबी भी आती है, बातिन का फसाद आता है, और साइंस के साथ नजरियात की खराबी आती है। तो जब भी कभी किसी आलिम के मुंह से आप ये जुमला सुने कि साइंस पढ़ने वालों पर उस पर कोई तंज सुने, कोई जुमला सुने, तो इसका मतलब ये नहीं होता कि जो उसका अच्छा हिस्सा है उस पर कोई गुफ्तगू हो रही, जो उसकी अच्छी तहकीक और रिसर्च है उस पर कोई कलाम हो रहा है। साइंस के जो बातिल नजरियात हैं और उससे पैदा होने वाले मुजिर असरात जो हैं उन पर गुफ्तगू होती है। अब मेरे एक अजीज हैं, बहुत ज्यादा उनके दिमाग में यही बात बैठी है कि मुसलमानों की तनाजुली का राज ये है कि उन्होंने साइंस नहीं पढ़ी। अगर वो साइंस पढ़ लेते, जोग्राफिया पढ़ लेते और मैथ पढ़ लेते और ये कर लेते तो तरक्की करते। ये उनके दिमाग में ये बात बैठी हुई है, उनका नजरिया बना हुआ है। तो जब भी मजहब की बात आती है, नमाज की, रोजे की, तो वो उसको लापरवाही से सुनते हैं, और जब भी मुसलमानों में असरी तालीम की बात आती है तो बहुत दिलचस्पी लेते हैं। तो यही काबिलियत अपनी कर रहे थे। तो हमने पूछा कि अच्छा, इसका मतलब ये हुआ कि जो लोग साइंस पढ़ लेंगे उनका ईमान दुरुस्त हो जाएगा, उनका ईमान मजबूत हो जाएगा? तो कहने लगे कि हाँ बिल्कुल।
तो हमने कहा कि जितने गैर मुस्लिम हैं उन्होंने साइंस पढ़ करके इस्लाम कबूल किया या उनके कुफर में तरक्की हुई है? अब बस चुप हो गए इसी बात पर। मैंने कहा जितने गैर मुस्लिम हैं जब वो साइंस पढ़ते हैं तो उनके कुफर में तरक्की होती है उससे, तो अगर कोई मुसलमान भी साइंस पढ़ेगा तो यही कहेगा ना कि चलो भाई उसी की तरक्की हो गई, ईसाइयों की ईसाइयत में तरक्की हो रही है, यहूदियों की यहूदियत में तरक्की हो रही है। तो इसका मतलब है कि साइंस का मजहब से कुछ जोड़ है नहीं, ऐसा नहीं है कि साइंस पढ़ोगे तो मजहब में कोई बात हो जाएगी बेहतर। मुसलमानों को हमेशा याद रखना चाहिए कि इस दुनिया को अल्लाह ने बनाया है और इस दुनिया में बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो मुसलमानों के लिए मुफीद भी हो सकती हैं और नुकसानदेह भी हो सकती हैं। हमें उनमें से वो मुफीद चीजें लेना है जो मजहब को नुकसान ना पहुंचाए। हमें हर मुफीद चीज नहीं लेना है, हमें सिर्फ वो मुफीद चीज लेना है जो मजहब के साथ हो। जब आखिरत पर यकीन डगमगा गया अब उसके बाद कुछ भी नहीं बचेगा, कुछ भी नहीं है, सब खत्म है। फिर ये मजहब की सारी लड़ाइयां खत्म है, फिर ये बेवकूफियां हैं। सिर्फ अगर मुसलमानों का अकीदा कुछ इस तरह से हो जाए जो स्कूलों में पढ़ने के बाद हो जाता है तो उस पर हमें काम करने की जरूरत है, उनका अकीदा, उनके उनके सारे मामलात, अखलाक, सब चीजों को जायजा लेने की जरूरत है। तो आज देखिए जो हमने सबक पढ़ा है ना, इस सबक में गोया हमसे ही अल्लाह ताला मुखातब है। वो देहाती आए आकर के कहने लगे कि हम ईमान लाए, तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये मत कहो कि हम ईमान लाए, अभी तो ईमान तुम्हारे दिलों में आया कहां, ये कहो कि हम इस्लाम लाए। हम झुक गए, ताबेदार हो गए आप लोगों के, अभी तो सिर्फ मुसलमानों की जमात के ताबे हुए हो, अभी ईमान दिल में नहीं दाखिल हुआ है। ईमान कौन लोग, ईमान वाले कौन लोग हैं? इन्नमल मुमिनूना, यकीनन ईमान वाले वो लोग हैं जिन्होंने दिल से यकीन किया है अल्लाह और उसके रसूल पर, और यकीन इस दर्जे का है कि उसमें अब कोई साइंसदान शक नहीं पैदा कर सकता। तो ये हम ही लोगों का तो सबक हो गया। अगर किसी साइंसदान के पढ़ाने से, साइंस पढ़ाने से हमारे दिलों में शक पैदा हुआ तो इसका मतलब यह है कि अभी हमारा ईमान मुकम्मल नहीं हुआ था, इसलिए इस मजमून को अहमियत से बयान किया। बहरहाल तो इन्नमल मुमिनून लजीन आमनू बिल्लाहि व रसूलिह, जब हम ये कहें कि देखो इलाज मुआलजा ये लोग पढ़ रहे हैं, डॉक्टरी पढ़ रहे हैं और इससे ये नुकसान उठा रहे हैं, तो उस नुकसान की ही बात हो रही है। डॉक्टरी इलाज मुआलजा तो ज़रूरी चीज़ है, इसमें तो उम्मत का नफा है, लेकिन जब उसमें उसके किसी पहलू को बयान किया जा रहा हो तो उसका मतलब है उसका जो आयब है वो बयान किया जा रहा है। ऐसे ही जब साइंस पर गुफ्तगू हो रही हो किसी आलिम दीन के जरिए से तो वो साइंस की बुराई नहीं कर रहा है, शौक से पढ़ो, लेकिन साइंस का जो कुफ्र है उसके साथ, जो उसका शिर्क है, जो उसके साथ उसकी खराबियां हैं, बदामालियां हैं, उस पर गुफ्तगू हो रही है कि उसको छोड़ना पड़ेगा। अभी जो ये नई पौध उभर रही है इस जमाने में, दुनिया में ज्यादा वही हैं, उनका ये मानना है कि मजहब जितने हैं सब ढकोसले हैं, और वो ये कहते हैं कि ये इंसानों का अपना बनाया हुआ और गढ़ा हुआ निजाम है, आसमान से कोई चीज उतरी ही नहीं है। कहते हैं खास तौर पर बुद्ध को मानने वाले ये कहते हैं कि गौतम बुद्ध कहा करते थे कि आसमान से कोई मजहब उतरा ही नहीं है, ये जो कुछ भी है ये इंसानों का अपना बनाया हुआ निजाम है। ये बातें लोग अपनी अपने मजलिसों में, अपनी कॉलेजों में, अपनी तकरीरों में, अपने बहसों में करते रहते हैं। वहां अगर हमारा ये मुसलमानों का जहन जो है पहुंचा और उनके दिमाग में इस तरह की बात आएगी तो फिर वो उसका जवाब क्या उनके दिमाग में है, क्या सोचेंगे वो, कैसे जवाब देंगे? हम तो ये सोचते हैं कि बचपन से हमें हमारे वालदैन ने मजहबी की तालीम में रखा, हमें तो ऐसे लोगों की सोहबत भी नहीं मिली कि कभी उनसे कोई किताब पढ़ने का मौका मिला हो, कभी स्कूल गए नहीं तो कभी उनकी सोहबत नहीं मिली, और कभी ऐसे लोगों का ज्यादा साथ भी नहीं रहा। लेकिन हम ये सोचते हैं कि इसके बावजूद कभी कभी ऐसा होता है कि किसी अहले बातिल की कोई किताब या उसका कोई मजमून या उसकी कोई तकरीर पढ़ने सुनने के बाद उसका जवाब अगर उस वक्त जहन में नहीं आ पाता तो क्या दिक्कत होती है। फिर हम सोचते हैं कि जिन मुसलमानों ने ये माहौल पाया ही नहीं है, उलमा का, बुजुर्गों की सोहबत पाई नहीं है, और उन्होंने इल्म को इस तरह से हासिल ही नहीं किया है जिस तरीके से हासिल किया जाता है, उसके बाद उनके सामने ये अहले बातिल की चीजें दबाती होंगी और वो तो अहले बातिल की के दर्जे में जाकर के पढ़ते हैं। अभी हमारे एक मुफ्ती साहब थे, वो एक गैर मुस्लिम डॉक्टर के वहां गए, तो इलाज में तो मुस्लिम गैर मुस्लिम का कोई फर्क तो है नहीं, मुस्लिम डॉक्टर भी हो सकता है, गैर मुस्लिम भी डॉक्टर हो सकता है, इलाज किसी से भी कराया जा सकता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हुए तो आपने इलाज किया,
जो आपके इलाके के तबीब थे उनका इलाज किया, जब उससे नहीं शफा हुई तो जो बाहर के तबीब आए उन्होंने इलाज बताया, आपने वो भी किया। तारीख में लिखा हुआ है कि अरबी तबीब ने इलाज किया, अजमी तबीब ने इलाज किया, आपने दोनों किया। तो इलाज में तो ये फर्क नहीं है, खाना पीना कारोबार करना मामलात करना ये चीजें कुछ ऐसी हैं कि जिसमें मजहब के अतबार से फर्क नहीं किया जाता। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु अपनी जमात के साथ निकले और एक जगह पहुंचे, उनसे कहा कि पानी पिला दो। अब जब वो अपने बर्तन में पानी लेकर के आए तो एक सहाबी बोले, कहते हैं कि अरे भाई ये तुमने बर्तन धोया था कि नहीं, मतलब पाक बर्तन है, कैसे धोया था, इसको पाक है कि नहीं, ये तहकीक करना चाहा उन्होंने। हजरत उमर ने कहा बिल्कुल मत बताना, हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तालीम नहीं है। कहा बिल्कुल मत बताना कि तुमने इसको कैसे पाक किया, साफ सुथरा बर्तन है, पानी पिलाओ, पानी पियेंगे। तो बाहर से कपड़े आते थे, फुकहा ने लिखा है कि यमन के कपड़े आते थे, दूसरे गैर मुस्लिम मुल्कों के कपड़े आते थे, कभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाया कि इन कपड़ों को पहले पाक करो फिर पहनो। कपड़े नए नए कपड़े सिल गए, पहन लिया सबने। तो हमारे जिम्मे बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं जिसमें यह फर्क नहीं है। दीनियात में, दीनियात में एतबार सिर्फ मुसलमान का है, बाकी जो जो मामलात होते हैं उन मामलात में दुनिया उसमें काफिर का और मुसलमान का फर्क नहीं किया जाता। कारोबार करने में भी, अभी देखिए गीबत वाला मसला बताया था ना, गीबत वाले मसले में बता चुके हैं, या हो सकता है ना बताया मसला, कि जिम्मी बताया था, याद आ गया, जिम्मी काफिर की भी गीबत जायज नहीं है। यह हमने मसला बताया था कि जिम्मी काफिर की गीबत भी जायज नहीं है। मुसलमान की इज्जत आबरू लेना तो जायज है नहीं, लेकिन जो काफिर जिम्मी हो उसकी भी इज्जत आबरू लेने की इजाजत नहीं है गीबत के जरिए से। काफिर हरबी की, जिससे लड़ाई हो जंग हो, उसकी गीबत करना गीबत में नहीं दाखिल होता, उसके पीठ पीछे उसकी बुराई करना। लेकिन फुकहा ने लिखा है कि फजूल तो तब भी है, जब उसकी कोई जरूरत ना हो तो फजूलियात में दाखिल होकर के मकरूह तो हो ही जाएगी, हराम ना हो लेकिन मकरूह है। और जिम्मी काफिर अगर है तो उसकी गीबत तो जायज ही नहीं है, उसकी भी आबरू हलाल नहीं हो सकती। तो अब आप देखिए इस्लाम में इतनी बातों का एहतमाम किया गया है। बात क्या सुना रहे थे, ईमान क्या सुना रहे थे आप जी? हाँ, वो मुफ्ती साहब एक गैर मुस्लिम डॉक्टर के पास गए और वहां उन्होंने इलाज कराया और उनको शफा हो गई बहुत जल्दी। वो ब्लड प्रेशर के मरीज हो गए थे और दवा इस्तेमाल करते, अंग्रेजी दवाएं इस्तेमाल कर रहे थे और उनका ब्लड प्रेशर बढ़ता जा रहा था, यानी वो सुबह में एक गोली खाते थे, दोपहर में एक गोली खाते थे, रात में एक गोली खाते, और एक घंटा भी देर होने हो जाए तो सर पकड़ लेता था। और वो उस गैर मुस्लिम डॉक्टर के पास पहुंचे, गैर मुस्लिम डॉक्टर ने उनको, हम गैर मुस्लिम बार बार इसलिए कह रहे हैं कि वो जो पहले जो अंग्रेजी इलाज कर रहे थे वो भी कोई गैर मुस्लिम ही होगा, लेकिन एक वजह से नाम कह रहे हैं गैर मुस्लिम। ये लोग इलाज करते थे डाइट से, इन्होंने दवा बंद कर दी और ये कहा कि सुबह में फल खाएं और खाने से पहले एक प्लेट सलाद लें और रात के खाने से पहले एक प्लेट सलाद लें, दूध और गोश्त का परहेज करें, और इस तरह से अपनी एक डाइट बना करके उन्होंने कहा कि आप इस तरीके से अपना करें। 3 दिन के अंदर अंदर मुफ्ती साहब को आराम मिल गया, उनकी अंग्रेजी दवा बंद हो गई, उनकी शुगर, उनका ब्लड प्रेशर नॉर्मल होने लगा। अब देखिए ये इलाज कितना मुफीद इलाज हो गया कि दवा ही बंद हो गई और सिर्फ गजा से उनका ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो गया। अब जब ब्लड प्रेशर नॉर्मल होगा तो उसके आगे होने वाली जो कंडीशन होती है वो सभी नॉर्मल हो जाएगी, तो जो दिल पर असर पड़ता है, जो गुर्दे पर असर पड़ता है, ये सारी चीज़ों से ही बच जाएंगे। बहरहाल तो वो वहां से जब लौट करके वापस गए तो मुझे उन्होंने फोन करके कहा कि हमसे कहा कि मुफ्ती साहब आप भी वहां जरूर जाइए। तो मैंने कहा कि मुझे उन डॉक्टर साहब की पूरी डाइट का मालूम है और मैं उनकी डाइट पे अमल भी कर रहा हूँ, उसी डाइट से मैंने अपनी शुगर कंट्रोल की है बगैर कोई दवा खाए हुए, इसी डाइट से मेरी शुगर कंट्रोल हो गई बगैर कोई दवा खाए हुए, लेकिन कंट्रोल हुई है, रिवर्स नहीं हुई है। रिवर्स के लिए भी मैंने उसका एक पूरा कोर्स कर रखा है कि उसको भी करना है मुझे। तो खैर वो सब चीजें अपनी जगह पर हैं, लेकिन जो मुझे बताना था वो ये था कि मैंने कहा कि देखिए वो अपने इस इलाज के साथ अपनी तहजीब भी लेकर के चल रहे हैं। वो दूध की बुराई करते हैं, अगर वो ये कहते कि दूध वक्ती तौर पर मत खाओ, परहेज कर लो, अगर वो गोश्त के बारे में ये कहते कि वक्ती तौर पर मत इस्तेमाल करो, परहेज कर लो, तो ये इलाज होता, परहेज होता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी परहेज कराया, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु वो दो तरह की गजा उनके सामने रखी थी, एक चुकंदर का सालन था
और एक और कोई चीज़ थी जो थोड़ी ताकतवर गजा थी, हजरत अली ने उसको खाना चाहा, गालिबन गोश्त रहा हो या खजूर रही हो कुछ भी, आपने फरमाया नहीं तुम ये मत खाओ, ये चुकंदर का सालन लो, इसलिए कि अभी तुम कमज़ोर हो। तो आपने परहेज बताया, तो परहेज कराना तो कोई बुरी बात है नहीं, अगर दूध से भी करना पड़े, गोश्त से भी करना पड़े, लेकिन वो इसको नज़रियाती तौर पर गलत साबित कर रहे हैं कि गोश्त खाना ही गलत है, दूध पीना ही गलत है। अब एक मुसलमान जाएगा इलाज कराने और वो दूध नहीं पिएगा और गोश्त नहीं खाएगा और फिर वो ठीक हो जाएगा, ठीक, तो उसके दिमाग में क्या बात बैठेगी कि सदियों से मुझे ये गलत सबक पढ़ाया गया कि गोश्त सैयदुत्ताम है, और सदियों से मुझे ये सबक गलत पढ़ाया गया कि दूध जो है वो बेहतरीन गिजा है। आप जानते हैं मुसलमानों का नजरिया क्या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी कोई मशरूब पीते थे तो ये दुआ करते थे कि या अल्लाह इसमें, कि या अल्लाह मुझे इसमें बरकत दीजिए, अल्लाहुम्मा बारिक ली फी। लेकिन जब दूध पीते थे तो क्या कहते थे कि अल्लाहुम्मा बारिक ली फी वज़िदना मिन, कि अल्लाह मुझे दूध में बरकत भी दीजिए और इसमें इजाफा भी कीजिए और पिलाइए। दूध को आपने बहुत पसंद किया और हज़रत जिब्रील अमीन प्याला लेकर के आए और आपने दूध को इख्तियार कर लिया और हज़रत जिब्रील ने तारीफ़ की कि आपने अच्छी चीज़ पसंद कर ली। तो ये सारी चीज़ें हैं मुसलमानों का एक है, दुनिया में सबसे ज़्यादा जो चीज़ें ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल हो रही हैं वो गोश्त है और दूध है। अब कोई आदमी अपने नज़रियात को उसमें शामिल कर दे अपने इलाज में और मुसलमान आँख बंद करके उस पर टूट पड़े और जा करके वहाँ से इलाज भी कराएं और उनका नज़रिया भी लेकर के चले आए, अब लोगों को समझाने लगे कि गोश्त गलत चीज़ है। आपको मालूम है ना कि गोश्त इंसान के बदन में सबसे ज़्यादा जो मुआफिक गिज़ा है वो गोश्त है, इंसान के बदन के लिए सबसे मुआफिक गिज़ा, सबसे उम्दा गिज़ा अगर इंसान के बदन के लिए कोई चीज़ है तो वो गोश्त है। आज हमें जो गोश्त नुकसान करता है वो मैदे की कमज़ोरी की वजह से, और मैदा क्यों कमज़ोर होता है, गर्म चीज़ें मैदे में ज़्यादा डालने की वजह से, गर्म मसाले, गर्म पानी, गर्म चाय बार बार मैदे को इस्तेमाल करने की वजह से मैदा ख़राब हो जाता है। अब जब मैदा ख़राब हो जाए तो उसका इल्ज़ाम आदमी गोश्त पर रख दे, जितने डॉक्टर बैठे हुए हैं ये सब के सब लोग सीधे मरीज को कहते हैं गोश्त मत खाना। अगर वहाँ से मरीज आए और अपने गोश्त को छोड़ दे कुछ दिनों के लिए इलाज के लिए तो कोई हर्ज नहीं है, ना खाए। मुझे भी हकीम साहब ने मना फरमाया, फरमाया कि देखो लाल गोश्त अभी इस्तेमाल मत करना, फिर उसके बाद कुछ दिनों के बाद फरमाया कि अब तुम मुर्ग का गोश्त इस्तेमाल कर सकते हो, फिर फरमाया कि अब तुम गोश्त भी खा सकते हो। ये ठीक है, ये इलाज है, लेकिन अगर कोई आदमी नज़रियात वहाँ से ले ले उस इलाज से तो ये गड़बड़ है ना। हम लोग जिस मुल्क में रहते हैं इस मुल्क में बहुत सी चीज़ें नज़रियात के तौर पर ले रहे हैं, वही फैलाई जा रही हैं, वही बताई जा रही हैं, वही सिखाई जा रही हैं, और हमने अपना मजहब, अपनी तालीम, अपने उलमा की सोहबत, अपने बुजुर्गों की सोहबत पाई नहीं है, एक ही तरफ की तालीम सुन करके बस उसी तरफ चले जा रहे हैं। इसलिए ये मजमून सुनाया जा रहा है कि ईमान लाने के बाद आदमी यकीन इतना करे कि उसमें कोई साइंटिस्ट, कोई तबीब, कोई मुआलिज उसमें शक न पैदा कर सके, तब वो ईमान है, और अगर शक पैदा करने से शक पैदा हो जाए तो फिर वो ईमान नहीं है। तो अपने ईमान को देखना चाहिए कि क्या मेरा ईमान अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात पर वही है कि नहीं है। इन्नमल मुमिनूना लजीना आमनू बिल्लाह, देखिए ईमान लाने वाले तो वो हैं जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल को दिल से माना है, फिर किसी शक में नहीं पड़े, और जिन्होंने अपने माल और दौलत और अपनी जानों से अल्लाह के रास्ते में जिहाद किया है वही लोग हैं जो सच्चे हैं। ऐ पैगंबर, इन देहातियों से कहो कि क्या तुम अल्लाह को अपने दीन की इत्तला दे रहे हो, एहसान जता रहे हो, देखो हम तो मुसलमान हो गए, अब तो हमारा हक हो गया तुम्हारे ऊपर, ये एहसान मत जतलाओ, क्या तुम अपने दीन की इत्तला दे रहे हो, हालांकि अल्लाह उन तमाम चीज़ों को खूब जानता है जो आसमानों में है और जो ज़मीन में है, और अल्लाह हर चीज़ का पूरा पूरा इल्म रखता है। ये लोग तुम पर एहसान रखते हैं कि ये इस्लाम लाए हैं, ये भी एक बड़ी गलती की बात है कि कोई मुसलमान इस्लाम में दाखिल होने के बाद अपने इस्लाम का अल्लाह पर एहसान रखे, ये बहुत ही उल्टी बात है, और ये भी गैर मुस्लिमों से ली हुई चीज़ है, ये गैर मुस्लिमों से ली हुई चीज़ है कि वो अपने बुतों की पूजा करते हुए उनसे कहते हैं कि इतना चढ़ावा चढ़ाया, इतना नजराना दिया, इतना सब कुछ किया, मेरा काम क्यों नहीं कर रहे हो, तो वो तो उनसे गुफ्तगू करते हैं, उनके ऊपर इल्ज़ाम रखते हैं। मुसलमानों को यकीन किस बात का है, मुसलमानों को जब इस बात पर यकीन आ गया कि हम सब के सब अल्लाह के मखलूक हैं और उसके ग़ुलाम हैं, तो ग़ुलाम को किस बात का एहसान जताना, तुम मानो मानो ना मानो ना मानो। अल्लाह ताला ने फरमाया ना कि फमन शाह फल्यूमिन वमन शाह फल्यकफुर, जिसका जी चाहे ईमान कबूल करे, जिसका जी चाहे ना कबूल करे,
اللہ کو کیا ہے بھائی، اللہ کی حکومت میں کیا کمی کرنے والے ہو تم؟ تو کسی مسلمان کا اللہ پر یہ احسان رکھنا کہ ہم اسلام میں ہیں، یہ تو غلط ہے نا. منت مانے کہ خدمت سلطان ہم ہی کو نہیں، یہ احسان مت رکھو بادشاہ کے پاس کہ ہم آپ کی خدمت کر رہے ہیں. منت شناس حضو کہ بخدمت بداشتت، اس کے اس بات کے احسان مند ہو کہ اس نے تم کو اپنی خدمت کے لیے چن لیا. تو ہم کو اللہ کا احسان مند ہونا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں دنیا میں پتھروں کے سامنے، بتوں کے سامنے، مختلف چیزوں کے سامنے ہاتھ جوڑنے سے، ان کے سامنے اپنے ماتھا ٹیکنے سے بچا لیا. اللہ نے ایمان مسلمان گھرانے میں پیدا کر دیا، بہت سی ایسی چیزیں جو کفر و شرک کے ساتھ ہیں ان سے بچا لیا. اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے سے جو ہمیں کامیابی مل سکتی تھی، اگر ان کامیابیوں میں کمی ہو رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ تعلیمات پر عمل میں کمی ہو رہی ہے. تو سیدھا علاج یہ کرو نہ کہ وہ کرو کہ اللہ ہی پر احسان رکھنے لوگوں. یہ لوگ تم پر احسان رکھتے ہیں کہ یہ اسلام لائے ہیں، ان سے کہو کہ مجھ پر اپنے اسلام لانے کا احسان نہ جتلاؤ، بلکہ اگر تم واقعی اپنے دعوے میں سچے ہو تو یہ اللہ کا تم پر احسان ہے کہ اس نے تمہیں ایمان کی ہدایت دی. واقعہ یہ ہے کہ اللہ آسمانوں اور زمین کی ہر پوشیدہ بات کو خوب جانتا ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے اچھی طرح دیکھ رہا ہے. اب یہ سبق کا وہ اعلیٰ حصہ ہو گیا جو بعد میں ہونا تھا، اور جو آیت کریمہ پہلے پڑھی گئی تھی کہ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثیٰ، کہ اے انسانوں ہم نے تم کو بنایا ہے ایک مرد اور ایک عورت سے. تو یہاں پر انسانوں کی تخلیق پر بھی تھوڑی گفتگو ہونی تھی، اور اس تخلیق سے پیدا ہونے والے انسانوں میں مساوات پر بھی گفتگو ہونی تھی کہ برابری اس اعتبار سے، اور برابری کے ساتھ فرق مراتب پر بھی گفتگو ہونی تھی کہ اس لیے کہ اسلام میں ہر انسان برابر نہیں ہے. اسلام میں یہ تعلیم دی گئی ہے کہ فرق مراتب کا لحاظ ضروری ہے، اگر فرق مراتب کا لحاظ نہیں ہوگا تو یہ دنیا رہنے کی جگہ نہیں رہ جائے گی، تو اس لیے اس پر بھی گفتگو کرنی تھی. اور یہ جو ذات برادریوں میں تقسیم ہو کر کے ایک دوسرے کی تحقیر ہو رہی ہے، تو تحقیر والا تو سبق کئی ہفتے سے چل رہا ہے کہ ہمیں جو سب سے زیادہ سبق پڑھنا ہے وہ کیا ہے کہ ہمارے دل میں کسی کی تحقیر نہ ہو، مسلمانوں کے لیے تو بالکل ہی نہیں ہو، اور کافروں کے کفر کی تحقیر ہو، ان کے جو کفر ہے اس کی تحقیر ہو، لیکن کافروں کے بارے میں یہ سوچنا کہ یہ جہنمی ہے یہ غلط ہے. کافر جہنمی ہے یہ ٹھیک ہے، یہ کافر جہنمی ہے یہ ٹھیک ہے؟ نہیں معلوم ہے نا کہ وہ کافر جہنمی ہے کہ نہیں. اور ہم غرور کس بات کا کریں جب ہمیں نہیں معلوم ہے کہ ہم جنتی ہیں کہ نہیں ہیں، جب تک خاتمہ ایمان پر نہ ہو جائے. تو اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ کسی کافر کو متعین طور پر دیکھ کر کے یہ سوچنا کہ یہ کافر تو جہنمی ہے، گھٹیا ہے، تحقیر کرے اس کی، جیسا کہ ہم لوگوں کی عادت پڑ چکی ہے کہ اپنی زبان کا استعمال سیاست ہی کو لے کر کے، لیکن کافروں کے بارے میں جب گفتگو کرتے ہیں بہت تحقیر آمیز گفتگو کرتے ہیں. یہ سبق بھی ہمیں پڑھنا ہوگا، اور مسلمانوں کے اس قدیم اخلاق کو سیکھنا ہوگا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا تھا صحابہ کو. آپ دیکھیے صحابہ کے اندر ایمان لاتے ہی گالی بند ہو گئی، صحابہ میں ایمان لانے کے بعد گالی کا کوئی تصور نہیں ہے. اور جب کسی مسلمان کی گالی بند ہو جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی زبان بچ گئی ہے. آج ہم لوگ اپنی مجلسوں میں جب کسی پر غصہ کرتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ اب وہ والی گالیاں نہیں دیتے دیہاتیوں والی، جاہلوں والی، لیکن یہ والی گالیاں تو دیتے ہی ہیں کہ ارے کافر ہیں، ایسے ہیں، ویسے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا الفاظ کہتے ہیں. تو ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہمیں مسلمانوں کو اس اسلامی اخلاق کی تعلیم لینی پڑے گی جو دور اول میں تھی، جس کے بعد ہمارے لیے اسلام کو دوسروں تک پہنچانے کا راستہ کھلتا ہے. ابھی ہم لوگ جہاں پر ہیں وہ ہم بیٹھ جاتے ہیں. کیسے بیٹھ جاتے ہیں؟ یہ بریلوی ہے، اب ہم نے بریلویوں کے لیے کچھ نئے نئے لفظ ڈھونڈے، ان کو ایسے طنز کرو، ایسے ان کا مذاق اڑاؤ، ایسے ان کے بارے میں جملہ کسو. تو ہم نے جب یہ جملے کسے اور اپنے بچوں کو سکھایا اور اپنے لوگوں کو سکھایا، اپنی مجلسوں میں تقریریں کی، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے اپنے لوگوں کو اور ان کے لوگوں کو ملنا بند کر دیا کہ ملاقات اب ہم لوگوں کو نہیں کرنی ہے ایک دوسرے سے. اور اگر یہ کرنی ہے تو ہمیں اپنی زبان کی حفاظت کرنی ہوگی، نہیں کرنی ہوگی، گالی بھی بکیں گے ملاقات بھی کریں گے، تو یہ تو نہیں ہو سکتا نا. تو اس لیے ہمیں اپنی زبان کی حفاظت کرنی پڑے گی ان لوگوں کے بارے میں جن کے تک دین پہنچانا ہے ہمیں، تو چاہے وہ بدعتی ہوں اور چاہے کافر ہوں اور چاہے وہ گنہگار ہوں، عاصی ہوں، کسی کے بارے میں بھی گفتگو جب بند کریں گے تبھی ہم اس قابل ہوں گے کہ ان تک اپنی بات پہنچا سکیں. جب تک زبان ان کے بارے میں گندے الفاظ نکالتی رہے گی اس وقت تک ہم اپنے آپ کو محدود کرتے رہیں گے، سمیٹتے رہیں گے. دیکھیے گا ہمیشہ جو قوم کمزور پڑنے لگتی ہے وہ اپنے لوگوں کو گالی سکھاتی ہے، وہ گالی بکنا سکھاتی ہے،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر اپنے لوگوں کو سکھایا ہوتا گالی دینا تو نہیں بڑھتے، وہیں ختم ہو جاتے. آپ نے اپنے لوگوں کو گالی دینا نہیں سکھایا، اخلاق سکھایا، تو روز بروز آپ بڑھتے چلے گئے، گالی دینے والے اس جماعت میں شامل ہوتے گئے. گالی ایک بری چیز تھی نا. آپ نے شراب بند کرائی تو شراب پینے والے اس جماعت میں آنے لگے، شامل ہونے لگے. آپ نے زنا پر روک لگائی تو جو اس میں کے نیک لوگ تھے وہ اس میں آنے لگے. تو جب آدمی غلطیاں بند کرے گا تبھی اس کے لیے اسلام کو پھیلانے کا دروازہ کھلے گا، اور اگر غلطیوں میں مبتلا رہے گا کہ نہیں ہم تو اپنی مرضی کی زبان چلاتے رہیں گے تو چلاتے رہو، پھر تم محدود رہو گے. ایسے زبان پر قابو پانا بہت ضروری ہے، تحقیر سے اپنے آپ کو بچانا بہت ضروری ہے. چلیے دعا کر لیجئے، اللہ دعا یہ بھی دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ یہ باتیں ہم لوگوں کو سمجھا دیں، دل میں اتار دیں نا، اس لیے کہ ہم لوگ سن تو رہے ہیں مگر سننے کے بعد وہ جا کہاں رہی باتیں، اس کا کوئی اثر بڑھتا ہوا پھیلتا ہوا مل رہا نہیں مل رہا، گھروں تک یہ تعلیمات پہنچ رہی ہیں کہ نہیں پہنچ رہی ہیں، گھر کی عورتیں سن رہی ہیں کہ نہیں سن رہی ہیں، یہ بھی ضروری ہے. اگر ہم نے کوئی بہت ہی اچھی چیز کہیں پائی ہے اور اپنے گھر والوں کو اس سے محروم کیا ہے تو اس کا مطلب یا تو وہ چیز ہم نے اچھی نہیں پائی ہے، اس کی قدر نہیں ہے، یا ہم کو اپنے گھر والوں سے لگاؤ نہیں ہے. ٹھیک، اگر ہم باہر باہر کوئی اچھی چیز کہیں دیکھیں اور خوب مزہ چٹخارا لے کر کے کھا لیں اور بیوی اور بچوں کو بھولے رہے تو اس کا مطلب ہم کو اپنے گھر والوں سے وہ لگاؤ نہیں ہے. اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ جو ہم کھا رہے ہیں وہ اپنے بیوی بچوں کو بھی کھلا دیں، ان کو بھی لے جا کے دیں، تو اس کا مطلب لگاؤ ہے. تو ایسے ہی دین کے معاملے میں بھی جب دین کی کوئی اچھی بات سنیں اور سمجھ میں آ جائے وہ بات تو اسے اپنے گھر میں جا کر کے دہرائیں، اس کا مذاکرہ کریں. آج ہم نے یہ سنا، آر ٹی او صاحب نے قرآن پاک اپنا نہیں صحیح کیا، انہوں نے حافظ صاحب کو اپنے گھر میں لگایا تو اپنی بیوی اور اپنی بچی کو جو بڑی ہو گئی تھی دونوں کو پردے کے پیچھے رکھ کر کے اور خود اور اپنے بیٹے کو ساتھ لے کر کے بیٹھتے تھے اور ایک گھنٹے کا ٹیوشن پڑھتے تھے. جب ان کا نورانی قاعدہ ختم ہو گیا، ناظرہ ختم ہو گیا، کچھ یاد کر لیا انہوں نے، اس کے بعد ان کے دل میں ایک جذبہ پیدا ہوا کہ بھائی تجوید کی یہی ایک آخری کتاب تو تھی نہیں، اس کے آگے کی بھی تجوید پڑھی جائے. تو انہوں نے اس کے آگے کی تجوید کی کتابیں پڑھی. ایک جذبہ ہے کہ اور آگے بڑھیں اور آگے بڑھیں. ابھی ہم لوگ اتنے یہاں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اتنے دن سے، 15-16 سال سے قرآن پاک کا درس سن رہے ہیں، آگے بڑھنے کا کوئی جذبہ آیا؟ اتنا قرآن پاک صحیح کر لیا، اب تھوڑا اس سے آگے بڑھیں، اتنی سنتیں سیکھ لیں، اب اس کے آگے بڑھیں. اتنا قرآن پاک کے ساتھ اتنے دن سے درس سن رہے ہیں مگر ابھی قرآن پاک کو خود پڑھنے کی اور سمجھنے کی اور اس کے ساتھ جڑنے کی توفیق ہی نہیں ہو رہی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ہم بس رسم ہے، رسمن آتے ہیں، آئے نماز پڑھی چلے گئے، بس آئے درس سنا چلے گئے، یہ ایک رسمی کام ہو رہا ہے، حقیقت میں درس نہیں ہو رہا. حقیقت میں درس ہوتا تو یہ گھروں میں پہنچتا اور گھروں سے پھر باہر نکلتا، ادھر ادھر اس کی اشاعت ہوتی اور اس کے اثرات مرتب ہوتے. اب یہاں پہ سبق دو ہے، ایک میرے لیے ہے ایک آپ کے لیے ہے. میرے لیے یہ ہے کہ مجھے سوچنا چاہیے کہ میری ہی کچھ کمیاں ہیں جن کی وجہ سے یہ اثرات ہو رہے ہیں، نہیں مرتب ہو رہے ہیں. اور آپ کے لیے یہ سوچنا ہے کہ میں نے بھی اپنا جو مجھے دینا چاہیے تھا اس کے ساتھ انصاف کرنا چاہیے تھا، نہیں کیا. تو ہم دونوں لوگ اگر اپنی کمیوں پہ نظر کریں گے تو زیادہ بہتر ہوگا. دعا کر لیجیے.